आपका स्वागत है। मैं हिमांशु कुमार और मेरे साथ आज जो हमारे जीएसटी एक्सपर्ट है विनीत सर हैं, और बाय प्रोफेशन ही चार्टर्ड अकाउंटेंट। और हमारे साथ और प्रवीण शर्मा जी हैं, जो कि ऑलरेडी हमारे शो पे आपने बहुत जगह देख चुके होंगे। प्रवीण सर भी जीएसटी एक्सपर्ट है। खैर, मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, विनीत सर के बारे में प्रवीण जी आप बताएं, तब हम लोग अपना सेशन स्टार्ट करें। थैंक यू हिमांशु जी। मैं वेलकम करना चाहता हूँ एडवोकेट विनीत भाटिया जी का, और इनका जो सिनेरियो और जो प्रोफाइल है, वास्ट प्रोफाइल है। और ही इज अ वेरी लॉ ग्रेजुएट फ्रॉम दी कैंपस लॉ सेंटर दिल्ली यूनिवर्सिटी एंड स्पेशलाइजिंग इन प्रैक्टिस ऑफ द इनडायरेक्ट टैक्सेशन सिंस 1991। ही रेगुलरली आर्ग्यूज मैटर्स बिफोर द सुप्रीम कोर्ट, ऑल हाई कोर्ट्स, ऑनरेबल हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, ट्रिब्यूनल्स एंड कमिश्नर, एज वेल एज बिफोर ऑल दी इनडायरेक्ट टैक्स अथॉरिटी। ही हैज बीन द प्रेजिडेंट ऑफ दी सेल टैक्स बार एसोसिएशन दिल्ली, अ बॉडी कंप्राइजिंग अप्रॉक्सीमेटली 1700 प्रोफेशनल्स। ऑन द टू ओकेजन्स ही वॉज ऑल्सो स्टैंडिंग काउंसिल फॉर द गवर्नमेंट ऑफ द एनसीटी ऑफ दिल्ली, वैट डिपार्टमेंट, एंड हैड रिप्रेजेंटेड द डिपार्टमेंट बिफोर द दिल्ली हाई कोर्ट, एंड ही हैज स्टैंडिंग मोर देन 30 ईयर्स एट द बार। सो ओवरऑल अ ग्रेट एक्सपीरियंस, ग्रेट पर्सनैलिटी। वेलकम टू यू सर। हमारा टॉपिक टुडे इज रिलेटेड टू द अरेस्ट, रिमांड एंड बेल अंडर द जीएसटी, व्हिच इज मोस्ट एंड मोस्ट सुटेबल टू द एडवोकेट विनीत भाटिया जी, हु विल टेक केयर ऑफ दिस सेशन इन ए वेरी क्रीमी, क्रिस्पी एंड डिटेल एनालिसिस मैनर। आई होप सो यू ऑल पार्टिसिपेंट इंजॉय वेरी मच ऑफ दिस टॉपिक। ओवर टू यू सर। Thank you very much, Praveen ji. First of all, I am thankful to this forum, Tax for Wealth, and CA Praveen Sharma ji for giving me this opportunity that I am able to share my thoughts on this subject of arrest, remand, and bail under GST with all of you. Indeed, it is a very important topic, as Praveen ji was telling, and during the course of next 1.5 hours. We will try to have a holistic approach of what is the scenario of arrest and bail under GST. So we will try to have a look at the entire situation. So without wasting much time, I think we will start come straight away to the discussion, and at the end we can pick up some questions also if required. So can I share my screen? Yes, you can share, sir. At the bottom of the page, share option is available. Or you can send us the PPT, whatever you suits. Okay, if it doesn't get shared, then I'll send it the PPT to you. Is it being visible to all of you? Yes, sir, it's visible now. Okay, but then now I cannot see myself. Just one second. Let me see. I think only one of the two options is available. You can send me, sir. You can send me reply. Should I send it to you? Yes, yes. Just one second. प्रवीण सर, तब तक हम लोग स्टार्ट करते हैं और मैं पीपीटी शेयर करवा देता हूं। श्योर श्योर, यू कैन कंटिन्यू सर। अगर आपने प्रवीण सर, आपसे आई हैव ऑलरेडी मेल्ड इट टू यू। वन मिनट सर, वन मिनट।
You can continue, sir. I am sharing. Haanji. Yes. You see, the topic of arrest under GST is like, we have to first of all understand that when can an arrest take place in GST? There are certain offenses which have been prescribed in GST, and only on the happening of those events an arrest can take place in GST. Otherwise, I was also able to share, I think, if it is the same scenario, just once. Okay. So, have you received the PPT, Praveenji? Yes, I'm just sharing. Okay. So, only on happening of certain offenses that arrest can take place. So, first of all, it is important for us to understand as to what all are the offenses under GST. So there are many offenses which have been prescribed in GST, and it is not that all offenses are, in cases of all offenses, arrest can be done. Offenses have been specified in section 132 of the CGST Act. So it is imperative for us to have a look at section 132. Let us have a look at section 132. What does section 132 says? Can I have the next slide? So this will be our agenda for discussion today. What are the offenses under GST? Out of the total offenses, which one are bailable, which one are non-bailable? When can an arrest take place? What is the meaning of remand? And then after arrest, what can happen? What is the procedure which has to be followed in case of arrest? And the bail? And what are the kinds of bail? There are two kinds of bail. We'll have a look at both of them. One is called as regular bail and the other is called anticipatory bail. So first we'll have a look at the offenses under GST. So if you see section 132, it starts with two things. Can I have the next slide? Yes. Now the first sentence is, whoever commits or causes to commit and retain the benefit arising out of any of the following offenses. Now these words, causes to commit and retains the benefit arising out of the following of any of the following offenses, have been added subsequently. Originally in section 132 these words were not there. So kyun add kiye ye words? Because the intention of the legislature was that they wanted to arrest even those people who were actually not named anywhere. Hota kya tha? We have to understand that the government wanted to arrest people who were actually the beneficiaries, who were running fake firms, but their name was appearing nowhere. They were neither the proprietor, nor a partner, nor a director in any of those firms or companies. So since their name was not there, it was becoming difficult for the department to link them with those firms and then further arrest them. So they added these words that it is not just if you have committed an offense, if you have caused to commit an offense. Now, what do we mean by caused to commit an offense? Caused to commit an offense in plain language would mean agar maine offense karwaya kisi se aur uska benefit maine retain kiya. These are twin conditions which have to be fulfilled. Both the conditions have to be fulfilled. The department will have to show that I caused the offense to be committed and also I retained the benefit arising out of those offenses. So these two twin conditions have to be fulfilled. Then only I can be brought into this. The second word is whoever commits. Now, what are the offenses? First, let us have a plain look at section 132, various offenses. Now, offenses are number one. Supplies any goods or services or both without issue of any invoice in violation of the provisions of the act or the rules made thereunder with the intention to evade tax. So let us, if we see, there are three things. One, he supplies any goods or services. These goods or services have been supplied without issue of any invoice. And thirdly, those
non-issuance of invoice should be with intention to evade tax. तो अगर मतलब क्या हुआ कि मैंने कोई गुड सप्लाई की है, मैंने बिना इनवॉइस के सप्लाई की, लेकिन मैं उसकी रिटर्न भर रहा हूं और टैक्स जमा करा रहा हूं, देन आई एम नॉट कवर्ड अंडर दिस सबसेक्शन. आई वुड बी कवर्ड ओनली इफ आई हैव एन इंटेंशन टू इवेड पेमेंट ऑफ टैक्सेस इन रिस्पेक्ट ऑफ सच इनवॉइसेस. सो दैट इज ऑफेंस नंबर वन. ऑफेंस नंबर टू, इश्यूज एनी इनवॉइस और बिल विदाउट सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेस और बोथ. Again, in violation of the provisions of the Act or the rules made thereunder, leading to a wrongful availment or utilization of input tax credit or refund of tax. So again, now two conditions. One, I should have issued an invoice without actually supplying the goods or services. That is condition number one. And that issuance of invoice should have led to a wrongful availment of ITC by someone. तो अब मैं एग्जांपल लेता हूं कि मैंने मान लीजिए बी टू सी की इनवॉइसेस सिर्फ इनवॉइसेस इशू कर दी विदाउट एक्चुअली सप्लाइंग द गुड्स और सर्विसेज एंड दैट अमाउंट इज अ ह्यूज अमाउंट. कैन आई बी अरेस्टेड? द आंसर इज नो. ऑल्दो आई हैव सिंपली इशूड इनवॉइसेस, आई हैव नॉट सप्लाइड एनी गुड्स और सर्विस. Or when I issued an invoice, I did not mention his GST registration number on the invoice. So in that case, that invoice can never lead to an availment of ITC by somebody. So that offense will not get covered in Clause B. Clause C is a consequence of Clause B. What it says is, if any person, whoever avails input tax credit using the invoice or bill referred to in Clause B. That means the third clause, subclause C, talks of a case where someone has availed ITC without having actually received the goods or services. That will be covered under clause C. And D is collects any amount by way of tax but fails to pay the same to the government beyond a period of 3 months from the date on which such payment becomes due. Now, question is, if I am defaulting in furnishing of my returns by 3 months. As far as I understand in GST, there is no mechanism to pay taxes standalone. Praveen ji will correct me if I am wrong. मेरे हिसाब से अगर मैं सिर्फ आज मान लीजिए मैं किसी वजह से कोविड की वजह से या किसी भी वजह से मैं अपने रिटर्न फाइल नहीं कर पा रहा, लेकिन मेरे को एक एस्टिमेटेड लाइबिलिटी पता है कि मेरी एक महीने की लाइबिलिटी 5 करोड़ रुपए होती है, से फॉर एग्जाम्पल, और मैं वो 5 करोड़ रुपए जमा कराना चाहता हूँ. So I don't think so there is any mechanism, or there is sufficient ITC bhi pada hua hai, but I don't think so there is sufficient mechanism available, any mechanism available on the portal where I can simply pay this amount without actually filing my return. So my payment of taxes happen simultaneously with the filing of my return. So basically what they want to say that if I have collected any tax but I failed to deposit it to the government for a continuous period of 3 months, then I become a defaulter and I have committed an offense. Now I have kept these 4 offenses separately, and then we will talk of the remaining offenses of section 132. Keep these 4 offenses in mind, because due to a particular reason I have kept them in a separate slide. So we will recapitulate. These are 4 offenses. Now what are the other offenses which have been given in section 132? Can I have the next slide, please? Now, this thing is, whoever evades tax or fraudulently obtains refund, and where such offense is not covered under clause A to D. So that means if I have fraudulently claimed refund and it does not fall in clause A to D, then also I have committed an offense. The next is who falsifies or substitutes financial records or produces fake accounts or documents or furnishes any false information with an intention to evade payment of tax. Now, if I submit a false information or I falsify a document, I forge a document and give it to the authorities, and I do it with the intention to evade payment of tax,
That is an offense. Whoever obstructs or prevents any officer in the discharge of duties under this act. So this is simple. The next is, whosoever acquires possession of or in any way concerns himself in transporting, removing, disposing, tampering, concealing, supplying or purchasing in any other manner, deals with any goods which he knows or has reason to believe are liable to confiscation under this act or the rules made there under. So these are offenses up to clause K. Can we have the next slide? Why I am reading these offenses, because many a times I ask a question is being asked कि सर एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट ना हम एक फेक फर्म की रिटर्न्स भर रहे हैं या उसकी हम कंप्लायंसेस कर रहे हैं तो क्या हमारे ऊपर भी कभी कोई दिक्कत आ सकती है क्या, क्या क्या हमारे को भी कभी अरेस्ट वाला प्रोविजन एप्लीकेबल हो जाता है अगर उसने वो सारे ऑफेंसेस की इंग्रेडिएंट्स जो पूरे होते हैं उस आदमी ने पूरे किए हैं और वो आज की डेट में ट्रेसेबल नहीं है तो एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या हमारे ऊपर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है और अगर आती है तो हमें उससे अपने आप को कैसे सेफगार्ड करके चलना है वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट कि क्या हमारे ऊपर कोई उस टाइप की लायबिलिटी आ सकती है तो एक बार इसलिए सेक्शन 132 के सारे ऑफेंसेस का पता होना हमारे को जरूरी है अब नेक्स्ट इज हूएवर एक्वायर्स पोजेशन ऑफ और इन एनी वे कंसर्न्स हिमसेल्फ इन ट्रांसपोर्टिंग हमने देख लिया टैम्पर्स विद और डिस्ट्रॉयज एनी मटीरियल एविडेंस और डॉक्यूमेंट्स fails to supply information which is required to supply under this act or the rules made there under unless a reasonable belief that he is unable to supply that is a separate issue now this is where we all fall if we do any of the activity and knowingly we do it attempts to commit or abets the commission of any of the offenses mentioned in clause a to k of this section that means If I have facilitated the person in committing any of those offenses, then I have committed an offense under section 132, subsection L of the CGST Act. Now let us understand that what are the repercussions of these offenses. The next slide. इसको छोड़ दो लेट अस गो टू द नेक्स्ट लाइन हाँ नाउ फॉर वेरियस काइंड्स ऑफ ऑफेंसेस दीज ऑफेंसेस हैव बीन लिंक्ड विद अ मॉनेटरी लिमिट इन जीएसटी सो फॉर ईच काइंड ऑफ ऑफेंस देयर इज अ एंड इफ कपल्ड विद अ मॉनेटरी लिमिट सेपरेट पनिशमेंट्स हैव बीन प्रिस्क्राइब्ड सो वी विल अंडरस्टैंड टू थ्री थिंग्स कि व्हाट इज द नेचर ऑफ ऑफेंस And what is the punishment? So what it says is, in cases where the amount of tax evaded or the amount of input tax credit wrongly availed or utilized or the amount of refund wrongly taken exceeds 500 lakh rupees. So in that case, the punishment is 5 years. So if I commit an offense and the quantum of the offense is above 5 crore rupees, then I can be punished up to a sentence which will extend with up to 5 years and with fine. If the quantum of my offense is between 2 crores and 5 crores, it is above 2 crores but less than 5 crores, then the punishment is 3 years and with fine. If it is above 1 crore but less than 2 crores, then it is 1 year and with fine. And if I commit the offense of abetting any of these offenses, irrespective of the amount, my maximum punishment is 6 months. So first thing we must keep in mind that in my opinion, if you are rendering professional services, you are actually not committing any offense. Especially when those services are being rendered purely in a professional capacity and unknowingly. Assuming for a minute that the person, professional, is in knowledge that what the client is actually doing and he has also assisted in getting all those things done. Assuming for a minute, hypothetically. In a worse scenario, he could have said that he has committed the offense of
abetting the commission of an offense. But yes, he should not have retained the benefits arising out of that offense. If he retains the benefits arising out of that offense, then he becomes a principal offender himself. Then he will not fall in the case of abetment. Then he will become the principal offender. So in case of abetment, the maximum punishment is 6 months. Now, we have understood two things. There are certain offenses ranging from 132 subclause A to subclause L. And then subsection 132 further has linked the punishment of these offenses with their quantum. That how much is the quantum of tax? Achha, mind it, what we are talking about here is 5 crores, 2 crores is the tax amount, not the value of the input tax credit invoices which I have received, not the value of the supply, but we are talking of the tax amount. Now, this is for the first offense. Can I have the next slide? But if I commit the second offense, if I repeat an offense, any of these offenses, but what do we mean by second offense? By second offense, I mean, I have already been convicted for an offense. Yes. I've already been convicted for an offense. And after having been convicted, I again commit that offense. That means, ek bar main jail hua aya, mujhe saja ho gayi, maine saja bhugat li 5 saal ki, ab main wapas aaya. अब वापस आया और मैं फिर से उस काम में लग गया, दैट इज देन इट विल अमाउंट टू माय सेकंड ऑफेंस. ये नहीं कि अभी मैंने एक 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 फर्म खोली थी, उसमें मैंने कुछ काम किया, उसमें मेरे अगेंस्ट मैं अरेस्ट हो गया और फिर मैंने इन द मीन टाइम एक और दूसरी फर्म खोल ली और उसमें मैंने काम कर लिया, दैट विल नॉट अमाउंट टू सेकंड ऑफेंस, दैट विल बी माय फर्स्ट ऑफेंस ओनली. सो फॉर सेकंड ऑफेंसेस, सॉरी आई थिंक वी हैव स्किप्ड. Now for second offense, the punishment is 5 years. So irrespective of the quantum, it is not linked with quantum. The second offense is not linked with quantum. First offense is linked with quantum. Second offense is not linked with quantum. Now, once we have understood the punishment, we must understand 132 subclause 4. Out of all these offenses, we must first understand which one of them are bailable, which one of them are non-bailable. Because that is important. So, 132, section 132, subclause 4, bahut simple kehta hai. Wo kehta hai, sare ke sare offences bailable honge. So, general rule is, GST ke sare offences bailable honge, except the offences specified in 132, subsection 5. So, 132, 5 ke offences ke alawa, baaki sare ke sare bailable honge. Can I have the next slide? So, that means all offenses shall be bailable except the offenses referred to in subsection 5. Those offenses will be non-cognizable. All offenses will be non-cognizable and bailable. But the offenses which are mentioned in subsection 5 will be cognizable and non-bailable. So, ye do word aate hai, cognizable और बेलेबल. तो वी मस्ट अंडरस्टैंड कि इनका क्या मतलब होता है. और लॉ ये कहता है कि सारे के सारे ऑफेंसेस बेलेबल होंगे एक्सेप्ट 132(5). तो 132(5) क्या कहता है वो भी समझना इंपॉर्टेंट है. वी मस्ट अंडरस्टैंड कि 132(5) में ऐसे कौन से ऑफेंसेस उन्होंने कहे हैं जो कि कॉग्निजेबल भी हैं और नॉन बेलेबल हैं. कॉग्निजेबल वर्ड इज डिराइव्ड फ्रॉम द वर्ड कॉग्निजेंस, to take cognizance of a particular fact. Cognizance of a fact ka matlab ye hota hai ki the person or the officer concerned is competent enough to take note of that fact. And after having taking note of that fact, in this case, it will be an offense. After having taken note of that offense, he can arrest. Once he can arrest, then it becomes a cognizable offense. So it will be a cognizable, and then thereafter the second question comes that whether it is bailable or it is non-bailable. So all bailable offenses are always non-cognizable and non-bailable offenses are cognizable.
So now the next thing is we must look at what are the offenses which are mentioned in 132.5. Now 132.5 kehta hai, all offenses specified in section 132.1 subclause A, subclause B, subclause C or subclause D of the CGST Act. Number one, first condition is it should be an offense falling under only these four subclauses. सिर्फ 132.1 A, B, C, D इन चार सब क्लॉजेस के जो ऑफेंस है सिर्फ यही कॉग्निजेबल और नॉन बेलेबल है. उसके अलावा अगर मैं कोई भी ऑफेंस करता हूं चाहे वो क्वांटम कितना भी हो देन इट विल बी कॉग्निजेबल एंड बेलेबल. तो अब वो चार ऑफेंस क्या क्या थे. पहला ऑफेंस था कि आई हैव मेड सप्लाईज विदाउट इनवॉइसेस. B, I have issued invoices without supplies. C, I have taken input tax credit on the basis of invoices in which I have not received the supplies. And D is, I have collected tax but not posted it with the government. सिर्फ ये चार केस हैं जो non-bailable हैं. इसके अलावा जो भी मैं offense करता हूँ, तो मतलब क्या हुआ कि मान लीजिए मेरा कोई classification dispute है. अब वो मैं उस प्रोडक्ट को क्लासिफाई इंटेंशनली गलत क्लासिफाई कर रहा था. 28% की आइटम थी, सॉफ्ट ड्रिंक्स थी, एरेटेड ड्रिंक्स थी और मैं उसको फ्रूट ड्रिंक क्लासिफाई कर रहा था और 12% टैक्स पे किए जा रहा था और आज मेरी लायबिलिटी बन गई 25 करोड़ रुपए की. कैन आई बी अरेस्टेड? नो, आई कैन नॉट बी अरेस्टेड. Irrespective of the quantum, चाहे मेरा quantum 5 करोड़ से ज्यादा हो गया तब भी मुझे अरेस्ट नहीं किया जा सकता. अरेस्ट किया जा सकता है बट इट विल बी बेलेबल. वो भी हम आगे देखते हैं कि अरेस्ट तो हो सकता है. अरेस्ट के लिए दो प्रोविजन है. पहला प्रोविजन तो ये हुआ कि 132.1A से लेकर D तक है तो कॉग्निजेबल और बेलेबल. अगर मैं बाकी कोई भी ऑफेंस करता हूं other than the offenses specified in A, B, C or D. अब बाकियों के लिए इन्होंने कुछ कहा ही नहीं एक्चुअल में. ये एक एम्बिग्विटी है. ये अभी हम आगे एक जजमेंट में भी उन्होंने रेफर किया कि ये एक एम्बिग्विटी है. अब इसके लिए उन्होंने क्या कहा कि बाकी अगर ऑफेंस करता हूं, अगर मैं 132.1A से लेके डी तक के ही ऑफेंस करता हूं लेकिन क्वांटम मेरा लेस देन 5 करोड़ है then it is a bailable offense. अब मैं अगर other than A to D offense करता हूं तब क्या होगा? Law is silent. कुछ नहीं बोला उन्होंने कि बाकी offenses के लिए क्या होगा. punishment तो होगी उसकी. तो that means what it implies is कि उसकी prosecution launch होगी. prosecution कब launch होगी? prosecution launch होगी जब आपका adjudication proceeding complete हो जाएगा. Since the offenses are compoundable in nature, तब आप उसकी compounding fee pay करोगे और उसको compound कराओगे. For other offenses, but for offenses which are of these nature, इसमें आप arrest हो सकते हो, even for amount above 2 crores, but then it is a bailable offense. So, अब वो bail कौन देगा? वो हम आगे देख लेते हैं एक बारी. Can I have the next slide? अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि अरेस्ट करने की पावर ये कहां पर है. ये तो चलो ऑफेंस तो दे दिया, लॉ में उन्होंने प्रिस्क्राइब कर दिया कि ऑफेंस ही होगा. अरेस्ट करने की पावर कहां पर है ये लॉ में कहां लिखी हुई है. अब दिस पावर इज प्रोवाइडेड इन सेक्शन 69 ऑफ द सीजीएसटी एक्ट. आई थिंक दिस इज ए वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन. अब वो क्या कहता है? Where the commissioner has reasons to believe that a person has committed any offence specified in clause A, clause B, clause C or clause D of subsection 1 of section 132 and which is punishable under clause 1 or clause 2 of subsection 1 or subsection 2 of said section, he may by order authorize any officer of central tax to arrest such person. क्या दो कंडीशन है कि कमिश्नर शुड हैव रीजंस टू बिलीव दैट आई हैव कमिटेड एन ऑफेंस अंडर 132.1 A, B, C, D एंड दोज ऑफेंसेस
आर पनिशेबल अप टू 5 years और अप टू 2 years. That means my quantum is above 2 crores, but or above 5 crores. In both the cases, he can direct an officer to arrest me. This is first condition. But section 69(3) क्या कहता है कि arrest करने के बाद if my amount is less than 5 crore rupees, then it is an bailable offence and the person who is arresting me in cases of non-cognizable and bailable offence, the deputy commissioner or the assistant commissioner, he will be deemed to be an officer in charge of a police station. तो उसको SHO माना जाएगा और उसको bail देनी पड़ेगी मेरे को. He cannot say कि मैं bail नहीं दे रहा. In case of bailable offences, if my amount is below 5 crore rupees, so then the officer himself will have to grant me a bail. So normally वो पेपर इसको पेपर अरेस्ट बोलते हैं. जब वो एक्चुअल प्रोसिक्यूशन लॉन्च करेगा डिपार्टमेंट एडजुडिकेशन के बाद, उन केसेस में जहां पर प्रोसिक्यूशन लॉन्च करना होता है एंड द अमाउंट इज बिटवीन 2 crore to 5 crore rupees, वहां पर वो एक फॉर्मल पेपर अरेस्ट करते हैं, फॉर्मल बेल बॉन्ड लेते हैं आपसे और वो पेपर अरेस्ट की फॉर्मेलिटी कंप्लीट करके अपनी प्रोसिक्यूशन लॉन्च कर सकते हैं. देयर इज नो बार इन लॉन्चिंग ऑफ प्रोसिक्यूशन इन वेयर द अमाउंट इज बिलो 5 crore rupees. If the amount is above 5 crore rupees, what will be the procedure? We'll have a look just immediately after this. Ab yahan par do important cheeze hain. The commissioner has reasons to believe. Ab this word, I think we all are tax professionals and we all are practicing since long. Ye word are not very uncommon. Reasons to believe. Bahut jagah use hua hai law mein ki where a officer has reasons to believe. That I think I don't practice much on income tax, but I know कि वहाँ पर जब reassessment होती है 147, 148 में, तो वहाँ पर भी यही word used है कि where an officer has reason to believe that certain income has escaped assessment, so then he may reopen a case. So these words have been interpreted judicially many a times. So we will just have a look at what is the judicial interpretation which has been granted to these words, reasons to believe. रीजन्स टू बिलीव के लिए बहुत सिंपल कहा गया है कि रीजन टू बिलीव का मतलब क्या है. कि रीजन टू बिलीव का मतलब ये है कि ऑफिसर शुड हैव, द कमिश्नर शुड हैव सर्टन कोजेंट मटीरियल विद हिम बेस्ड ऑन विच ही वुड कम टू अ कंक्लूजन दैट आई हैव कमिटेड सर्टन ऑफेंसेस विच आर फॉलिंग अंडर 132 1A, B, C, or D. बट those materials should be sufficient enough. They may not ultimately succeed. Reasons to believe ka ye matlab nahi hai ki pura evidence hona chahiye, pura foolproof hona chahiye, nahi. He should have sufficient belief, but then it should not be a suspicion. It should not be a case of mere suspicion. Ya rumor nahi hona chahiye. Usne kisi ne kaha are ye wala party ye to fake party hai aur maine us party se purchase bill le rakhe hain. So officer without doing any verification, he cannot form a reason to believe that this so-and-so party is a fake party. He will have to find out some more evidences to show that the purchase bills in my books of accounts were actually without supply of material. Maybe not a conclusive proof, but some evidence has to be there with him before, if he wants to cause my arrest. So reasons to believe ke kuch judgments hain. Can I have the next slide? इस पे एक अभी रीसेंट जजमेंट आया है, ये क्रॉम्पटन ग्रीव्स का पुराना जजमेंट है, सुप्रीम कोर्ट का है. लेकिन तो इस केस में बिल्कुल इधर कोर्ट ने ये कहा कि दीज वर्ड्स सजेस्ट दैट बिलीफ मस्ट बी दैट ऑफ एन ऑनेस्ट एंड रिस्पॉन्सिबल पर्सन बेस्ड अपॉन रीजनेबल ग्राउंड एंड दैट द कमिश्नर मे एक्ट अंडर दिस सेक्शन ऑन डायरेक्ट और सर्कमस्टांशियल एविडेंस एंड नॉट ऑन मियर सस्पिशन, गॉसिप और र्यूमर. द पावर अंडर द प्रेजेंट सेक्शन आर वाइड बट नॉट प्लेनरी. The words of the section are reason to believe and not reason to suspect. There are two different words. In some statutes, the word used is reason to suspect. But reason to suspect and reason to believe are, reason to believe is a much more stronger phrase than reason to suspect. So the word believe is much stronger word than suspect. This is what the court said.
in the case of Crompton Greaves. Now, there has been a very recent case, which is a very widely publicized judgment of Vimal Yashwant Giri Goswami versus State of Gujarat. This is under GST. The Crompton Greaves judgment is not under GST, but this is under GST. Now, here court has clearly laid down what is the meaning of reasons to believe. They say there must be material based on which alone the authority could form its opinion about the person has committed any offence as specified under clause A to D of section 132, and if it is necessary to arrest such person for the alleged offences. So he has to formulate two things. A, that a person, he has a reason to believe that a person has committed an offence. And then the arrest of that person is also required. This also has to be mentioned. Now, the existence of relevant material is a precondition to the formation of opinion. So they say, how will a commissioner form an opinion? He will form an opinion only if there is certain material which exists. Then only he'll be able to form an opinion. So existence of that material is a precondition for formation of that opinion. और कोर्ट ने बड़ी इंटरेस्टिंगली वर्ड कहा, अगर आप ये सेक्शन 69 देखो, सेक्शन 69 में वर्ड यूज्ड है, द कमिश्नर मे डायरेक्ट द अरेस्ट ऑफ सच पर्सन. सो इवन इफ ही हैज रीजंस टू बिलीव, इट इज नॉट दैट ही हैज टू, ही इज ड्यूटी बाउंड टू डायरेक्ट अरेस्ट इन ईच एंड एवरी केस. तो कोर्ट ने क्या कहा, द यूज ऑफ द वर्ड मे इंडिकेट्स नॉट ओनली द डिस्क्रिशन but an obligation to consider that a necessity has arisen to arrest. So it is not just a simple case of discretion ki isko arrest kar liya, isko chhod diya, isko arrest kar liya, isko chhod diya. Nahi. That means they say that the court says ki even the commissioner has power. Maan lijiye, say for example, I'll take a case ki kisi bahut bade corporate ne tax collect kiya aur jama nahi karaya. अब वो केस 132(1)(d) का फॉल करता है. अब 132(1)(d) में वो और वो अमाउंट 5 करोड़ से ज्यादा है, वो अरेस्ट कर सकता है स्ट्रेट अवे जाके, लॉ में पावर है. बट देन शुड ही स्ट्रेट अवे गो एंड अरेस्ट दैट पर्सन कि सर आपने तो जमा नहीं कराया, ये आपकी लायबिलिटी है, आपकी लायबिलिटी 5 करोड़ से ज्यादा है, आपको जमा कराना में 3 महीने से ज्यादा हो गए, नाउ वी हैव कम टू अरेस्ट यू. माय ओपिनियन इज नो. इन सच केसेस ऑल्दो देयर इज अ रीजन टू बिलीव, बट द नीड फॉर अरेस्टिंग दैट पर्सन हैज नॉट अरिजन सो फार. देयर आर मेनी थिंग्स, देयर कैन बी प्री कंसल्टेशन नोटिस, देयर कैन बी अ सिंपल नोटिस गिवन टू हिम दैट यू काइंडली डिपॉजिट योर टैक्स विद इन 10 डेज. हाँ, इफ आफ्टर दैट नोटिस ही फेल्स टू डिपॉजिट द एडमिटेड टैक्स विद इन अ पर्टिकुलर पीरियड, देन मे बी ही कैन थिंक ऑफ अरेस्टिंग दैट पर्सन. बट अरेस्ट, व्हाट आई वांट टू से इज, अरेस्ट कैन नॉट बी यूज्ड एज अ टूल फॉर रिकवरी ऑफ टैक्सेस. अरेस्ट इज एन ऑल टूगेदर डिफरेंट बॉल गेम. It involves the personal liberty of a person. हमारे Constitution of India में Article 21 है. Article 21 guarantees personal liberties. There is a guarantee to your life and liberty under Article 21 of the Constitution of India. Although there are judgments which says that conditions can be imposed, so that does not mean that liberty में आप कुछ भी करोगे तो आप arrest नहीं हो सकते. You can be arrested, but that आर्टिकल इज ऑफ पैरामाउंट इंपॉर्टेंस. और आपकी पर्सनल लिबर्टी को बहुत सैक्रोसैंक्ट माना गया है कि आपको एक्सेप्शनल केसेस में अरेस्ट किया जाना चाहिए. दैट इज व्हाट द लॉ इज इन थ्योरी. सो देयरफॉर व्हाट द कोर्ट सेड, द ओपिनियन टू बी फॉर्म्ड बाय द कमिश्नर कैन नॉट बी ऑन इमेजिनरी ग्राउंड, विशफुल थिंकिंग, हाउसोएवर लॉडेबल दैट मे बी, सच अ कोर्स इज इम्परमिसिबल इन लॉ. So this is latest judgment of 2021 in the case of Vimal Yashwant Giri Goswami. These are the observations of the court. Then we have some more judgments on reasons to believe. And I have not quoted too many judgments, but there are a plethora of judgments on the issue of reasons to believe. Can I have the next slide? We
You see, these are again the observations of court in this case of Vimal Jashwantgiri Goswami only. The court said the stipulation of the commissioner to have reason to believe is of utmost importance in section 69.1. Section 26 of the Indian Penal Code defines this term. This term reason to believe is not defined in the GST law, but it is defined in Indian Penal Code section 26. And what it says is it means a person is said to have reasons to believe if he has sufficient cause to believe that thing, but not otherwise. Reason to believe is a very subjective phrase and may vary in circumstances of each case. So it is a subjective thing. It is not an objective thing. Reason to believe consists of two words, reason and believe. The word reason means cause or justification, and the word belief means to accept as true or to have faith in it. So officer should have a faith that whatever he is doing is true. Then only it will tantamount to reason to believe. The word reason to believe contemplate an objective determination based on intelligence, care and deliberation involving judicial review. Now, these are the various parameters which have been laid down in this case, that what amounts to reasons to believe. Now, the next important question is, if we go back to section 69, first important question is whether these reasons to believe have to be communicated to the person every time. The answer is no. The law they have stated that it is not to be communicated to the person, but yes, it must exist on file. And it has to be communicated, but at the time of arrest. Prior to that, you cannot say, ki, sir, reasons to believe were to mujhe kabhi bataye nahi the. I was never made known the reasons to believe, and therefore, no, that is not your right. You can be communicated, these can be communicated to you, but at the time of arrest, when you are actually being arrested, at that time, the reasons to believe must be given to you, that you have committed so and so offense. The commissioner has reasons to believe that you have committed this offense. But otherwise, they need not be communicated. This is again in this judgment only. The next slide. This was stated in, again, a very famous judgment of on the issue of arrest in GST, P.V. Ramanna Reddy, which was a Telangana High Court judgment, and which has been, SLP against this order has been dismissed by the Supreme Court. So I would not say it has been confirmed, but yes, SLP against this order has been dismissed by the Supreme Court. So in this case, the court said that reasons need not be communicated, but yes, they must exist on file before arresting. They must exist on file before arresting. Now, the next important question is, if we go back to section 69 for a minute, वहाँ पर दो words थे, हमने जो अभी देखे थे, where the commissioner has reasons to believe. Yes. अब आप GST Act देखो, जगह-जगह पे क्या लिखा हुआ है word? What is the word used at various places in GST law? Proper officer. Section 73 mein, where the proper officer believes that you have done so and so, this, you have availed input tax credit or you have done this, he may issue a show cause notice under section 73. Registration may be proper officer, cancellation may be proper officer. Har jagah par word proper officer hai. पर यहां पर वर्ड है कमिश्नर. तो अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आया कि सेक्शन 69 में जो वर्ड कमिश्नर है, वेदर दैट कमिश्नर मींस द कमिश्नर हिमसेल्फ और इट कुड बी एनीबॉडी एल्स. दिस इज एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. व्हाई? वन स्कूल ऑफ थॉट इज कि नहीं सर, कमिश्नर मींस कमिश्नर. क्यों? क्योंकि सर मेरे अरेस्ट का सवाल है तो उन्होंने ये पावर एक बहुत सीनियर ऑफिसर को दी है कि अगर मेरे को अरेस्ट करना है तो सिर्फ कमिश्नर का रीजन टू बिलीव होना चाहिए. अगर कमिश्नर का रीजन टू बिलीव है, देन आई कैन बी अरेस्टेड. बट अगर कमिश्नर का ही रीजन टू बिलीव अवेलेबल नहीं है, देन आई कैन नॉट बी अरेस्टेड. दिस वाज वन स्कूल ऑफ थॉट.
बट देन कैन आई हैव द नेक्स्ट स्लाइड. कमिश्नर वर्ल्ड लॉ में डिफाइंड भी है, सेक्शन 2 सबसेक्शन 24 में कमिश्नर वर्ल्ड सीजीएसटी एक्ट में डिफाइंड है. अब क्वेश्चन ये आया कि वेदर द रीजंस टू बिलीव हैज टू बी ओनली ऑफ द कमिश्नर और इट कुड बी ऑफ समबडी एल्स. अब कमिश्नर वर्ल्ड डिफाइंड है मींस द कमिश्नर ऑफ सेंट्रल टैक्स एंड इंक्लूड्स द प्रिंसिपल कमिश्नर ऑफ सेंट्रल टैक्स अपॉइंटेड अंडर सेक्शन 3 एंड द कमिश्नर ऑफ इंटीग्रेटेड टैक्स अपॉइंटेड अंडर द आईजीएसटी एक्ट. अब सेक्शन 5 सबसेक्शन 3 है एक, इस इश्यूज में बहुत लिटिगेशन होने वाली आने वाले टाइम में. सेक्शन 5 सबसेक्शन 3 ज्यूरिसडिक्शन को लेके, सेक्शन 5 सबसेक्शन 3 कहता है कि कमिश्नर में सब्जेक्ट टू सच कंडीशन एंड लिमिटेशन एज मे बी स्पेसिफाइड इन दिस बिहाफ बाय हिम डेलीगेट हिज पावर्स टू एनी अदर ऑफिसर हु इज सबॉर्डिनेट टू हिम. तो अब हुआ क्या इस केस में, ये मैटर था नत्थालाल मगनलाल चौहान. इस केस में क्या हुआ कि एक आदमी के घर पे सर्च हुई और वो सर्च 8 दिन तक चली. तो डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स 8 दिन तक उसके घर पे ही बैठे रहे और 8 दिन तक उन्होंने उसके फोन भी टैप किए और उसको घर से बाहर नहीं जाने दिया. तो इस केस में 2-3 क्वेश्चन इन्वॉल्व थे. एक तो अरेस्ट कब हुई, When can a person be said to have been arrested? That was question number one. The other question was, तो 8वें दिन उसको जब अरेस्ट किया गया तो reasons to believe जो थे वो एक joint commissioner of state tax ने record करे. Those reasons were recorded by a joint commissioner of state tax. तो अब क्वेश्चन ये आया, जब कोर्ट में मैटर पहुंचा, कोर्ट ने ये तो बिल्कुल क्लियर शब्दों में बोला कि जो ये एक्शन था डिपार्टमेंट का 8 दिन तक उसके घर में रहने का, और दैट वाज एब्सोल्युटली विदाउट अथॉरिटी ऑफ लॉ. और उन्होंने कोर्ट ने यहां तक बोला कि उस घर में 3 लेडीज थी, देयर वर 3 लेडीज, जो अरेस्टी था उसकी मदर, उसकी वाइफ और उसकी डॉटर. और आप 8 दिन तक मेल पुलिस ऑफिसर्स उसके घर में आप डेरा जमा के बैठे हुए हो. तो कोर्ट ने बहुत उसकी एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी स्टार्ट करवा दी, वो एक अलग चैप्टर है. ऑन द अदर इशू दैट वेदर दिस डेलीगेशन कैन बी डन, द इन दिस केस नत्थालाल मगनलाल द कोर्ट केम टू अ कंक्लूजन दैट यस दिस डेलीगेशन कैन बी डन बिकॉज सेक्शन 5(3) परमिट्स. और यहां पर डिपार्टमेंट का स्टैंड क्या था कि सर हमारे स्टेट जीएसटी अथॉरिटीज में देयर इज ओनली 1 कमिश्नर और एक अकेला कमिश्नर, ही कैन नॉट डू ऑल द एक्टिविटीज. आई थिंक इट वॉज नॉट प्रॉपरली आर्गुड और उनको कोर्ट के सामने ये पॉइंट आउट नहीं किया गया कि कमिश्नर को बहुत किसी किसी जगह पे एक काम करने का के लिए कहा गया है एक्ट में. अरेस्ट इज वन ऑफ सच प्रोविजन, बाकी सब जगह काम कमिश्नर को नहीं करना, वो प्रॉपर ऑफिसर को करना है. तो प्रॉपर ऑफिसर में ही कुड हैव डेलीगेटेड हिज पावर. माय पर्सनल व्यू इज दिस पावर कैन नॉट बी डेलीगेटेड, बट सेक्शन 5(3) का सपोर्ट लेते हुए गुजरात हाईकोर्ट ने ये हेल्ड किया कि नहीं, दिस पावर कैन बी डेलीगेटेड. और एक कॉन्सेप्ट है नॉन प्रोटेस्ट डेलीगारे, मतलब जो खुद डेलीगेटी है वो फर्दर डेलीगेट नहीं कर सकता अपनी डेलीगेशन. तो इस केस में तो सीजीएसटी एक्ट ने डेलीगेट की हुई है ये पावर कमिश्नर को, और लॉ ये नहीं, लॉ ने एक स्पेसिफिक प्रोविजन जरूर दिया हुआ है, लेकिन ये वाला जो प्रिंसिपल है कि एक डेलीगेट जो खुद डेलीगेट है ही कैन नॉट फर्दर सब डेलीगेट, तो कोर्ट ने कहा कि ये जो प्रिंसिपल है इट इज नॉट एक्चुअली अ रूल ऑफ लॉ, इट इज जस्ट अ प्रिंसिपल इन लॉ फॉर इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट, इट इज नॉट अ रूल कि कभी कर ही नहीं सकता, एक्सेप्शन कैन ऑलवेज बी देयर. और कोर्ट ने ये कहा कि इस केस में ये एक्सेप्शन बिल्कुल वैलिडली कार्व्ड आउट है फॉर अ सिंपल रीजन कि यहां पर इस सीजीएसटी एक्ट में सेक्शन 5(3) दिया हुआ है और सेक्शन 5(3) स्पेसिफिकली परमिट करता है डेलीगेशन ऑफ पावर बाय द कमिश्नर टू एनी अथॉरिटी सबॉर्डिनेट टू हिम. और कोर्ट ने एक स्टेप फर्दर चले गए, कोर्ट ने यह भी कहा कि डेलीगेशन इस केस में भी सीनियर ऑफिसर्स को ही हुई थी, ज्वाइंट कमिश्नर लेवल रैंक ऑफिसर्स को हुई थी.
So it was not as if the delegation was done to a very junior officer. But be that as it may be, if it can be delegated, then I think it can have a very far-reaching consequence. Phir ek second argument liya petitioner ne, unke lawyer ne. उन्होंने कहा सर ठीक है, अरेस्ट जाके करने की जो अथॉरिटी है वो तो डेलीगेट हो सकती है कि कमिश्नर खुद नहीं जा रहा अरेस्ट करने, अरेस्ट करने के लिए वो अपने किसी सुपरिटेंडेंट को भेज रहा है, इंस्पेक्टर को भेज रहा है, जॉइंट कमिश्नर को भेज रहा है, दैट अथॉरिटी कैन बी डेलीगेटेड। बट रीजंस टू बिलीव रिकॉर्ड करने की जो अथॉरिटी है दैट कैन नॉट बी डेलीगेटेड। तो रीजंस टू बिलीव जो रिकॉर्ड होने वो तो कमिश्नर के ही होने चाहिए। So they tried to draw a distinction between ki delegation can be for the purpose of actually arresting, but when it comes to recording of reasons, that power cannot be delegated. This was the second argument which was taken by the petitioners. But court ne usko bhi negate kar diya. Court ne kaha nahi nahi nahi, jo officer arrest kar raha hai, agar usne reasons to record kare hue, that is good enough. Is matter ke against Supreme Court mein SLP pending hai. और आई थिंक इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट मैटर, बिकॉज मेरा पर्सनल व्यू ये है कि दिस कैन नॉट बी डेलीगेटेड। अब एक जजमेंट तो ये है नथुलाल मगनलाल चौहान, जिसमें उन्होंने कहा डेलीगेट हो सकती है, बट दो कॉन्ट्ररी जजमेंट्स भी हैं इसके ऊपर, जहां पर उन्होंने कोर्ट में ये कहा कि नहीं, ये वाली पावर डेलीगेट नहीं हो सकती। एक तो है वो भी गुजरात हाईकोर्ट की है, दीप सुरेश गडेचा वर्सेस स्टेट ऑफ गुजरात, इसके अगेंस्ट भी डिपार्टमेंट एसएलबी में गया हुआ है। तो एक ये वाली जजमेंट है, और एक और जजमेंट है वैलेरियस इंडस्ट्रीज, ऑल्दो इट इज नॉट इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ सेक्शन 69, बट इट इज इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ सेक्शन 83 प्रोविजनल अटैचमेंट, क्योंकि प्रोविजनल अटैचमेंट में भी वर्ड कमिश्नर है, वहां पर भी प्रॉपर ऑफिसर नहीं है। आई विल रीड आउट सेक्शन 83, आई थिंक 83 में भी वर्ड कमिश्नर है। Where during the pendency of any proceedings under section so and so of the act, the commissioner is of the opinion. तो वहां पर भी ये valerius industries में ये question उठा था कि ये opinion formation किसको करनी है। तो उस केस में valerius industries में कोर्ट ने ये कहा कि ये opinion commissioner का ही होना चाहिए, it cannot be of anybody else. तो अगर एक superintendent का opinion है और commissioner ने अपनी power superintendent को delegate कर दी है, that will not suffice. आई थिंक मेरा भी मानना यह है कि अरेस्ट के केसेस में द कमिश्नर शुड नॉट बी अलाउड टू डेलीगेट हिज पावर्स व्हेन इट कम्स टू अरेस्ट एंड स्पेशली व्हेन इट कम्स टू रिकॉर्डिंग ऑफ रीजन। कल को तो सुपरिटेंडेंट को अगर आपने पावर दे दी तो यहां पर वर्ड कमिश्नर लिखना जो सेक्शन 69 में है वो तो बेकार हो गया, फिर तो प्रॉपर ऑफिसर ही लिख देते हैं। लेजिस्लेचर ने कमिश्नर वर्ड क्यों लिखा यहाँ पे? तो ये पावर आप किसी को, आप ये नहीं कह सकते कि कमिश्नर ने ये पावर सुपरिटेंडेंट को डेलीगेट कर दी या किसी और को फर्दर डेलीगेट कर दी। तो आई थिंक दिस मैटर नीड्स टू बी एडजुडिकेटेड। आई कैम टेलिंग यू द फैक्ट्स कि ये दो टाइप के केस लॉज हैं इसमें, एक अगेंस्ट में है और दो फेवर में है, जहां पर उन्होंने कहा कि डेलीगेट नहीं हो सकता, और एक में उन्होंने कहा कि डेलीगेट हो सकता है। तीनों गुजरात के हैं। चलो आगे चलते हैं। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया, ओरिजिनली ये सुप्रीम कोर्ट में फाइल किया, और इसके लिए थोड़ा सा मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड बताता हूं। इसकी क्वेश्चन ये आया कि इश्यू ये रेज हुआ कि ये प्रोविजंस जो है अरेस्ट के जीएसटी एक्ट में सेक्शन 69 और सेक्शन 132 दे आर अनकॉन्स्टिट्यूशनल एंड अल्ट्रा वायरस। रीजन क्या दिया उन्होंने, जो ग्राउंड था, फॉर्चुनेटली मैं आई वाज प्रीवी टू द आर्गुमेंट्स व्हिच वर व्हेन दिस मैटर वाज बीइंग आर्गुड बाय एक श्री जगमोहन बंसल है चंडीगढ़ के, ही वाज आर्गुइंग द मैटर, तो आई वाज प्रीवी टू इट। हिज आर्गुमेंट वाज कि सर जीएसटी एक्ट जो है दैट हैज बीन conceptualized and the power to make GST Act flows from Article 246A of the Constitution.
और आर्टिकल 246 से क्या कहता है, द पार्लियामेंट एज वेल एज द स्टेट गवर्नमेंट शैल हैव द पावर्स टू मेक लॉज विद रिस्पेक्ट टू गुड्स एंड सर्विस टैक्स। तो उनका आर्गुमेंट ये था कि सर जो ये वर्ड है ना विद रिस्पेक्ट टू, दैट विल नॉट इंक्लूड क्रिमिनल मैटर्स रिलेटिंग टू जीएसटी। और उसके लिए उन्होंने बड़े सारे आर्गुमेंट दिए कि जैसे हमारे को ये पता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन 7th शेड्यूल में देर आर 3 लिस्ट, लिस्ट 1, लिस्ट 2 एंड लिस्ट 3। लिस्ट 1 में सारे वो मैटर्स दिए गए जिनके लिए लॉ बनाने की पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। लिस्ट 2 में वो मैटर्स हैं जिनके लिए लॉ बनाने की पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास है। और लिस्ट 3 जिसको हम कंकरेंट लिस्ट बोलते हैं, उसमें वो सारे मैटर्स दिए गए जिनमें लॉज बनाने की पावर दोनों के पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भी है स्टेट गवर्नमेंट के पास भी है, बट सेंट्रल का लॉ प्रिवेल करेगा अगर इफ देयर इज कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बिटवीन द लॉ पर्टेनिंग टू सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट। तो उनका ये था कि सर जैसे लॉ रिलेटिंग टू, जैसे वहां पर भी लिखा हुआ है लॉ विद रिस्पेक्ट टू इनकम टैक्स, अब इनकम टैक्स से रिलेटेड लॉ बनाने की पावर सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। लेकिन लिस्ट 1 में ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया 7th शेड्यूल के लिस्ट 1 में एक एंट्री है, स्पेसिफिक एंट्री कि क्रिमिनल मैटर्स इन रिलेशन टू एनी ऑफ दीज एक्ट्स। तो उन्होंने कहा सर जीएसटी के लिए ये एंट्री नहीं है, मिसिंग है, दिस वॉज द आर्गूमेंट। तो ये आर्गूमेंट, ये मैटर पहले तो ओरिजिनली गया सीधा सुप्रीम कोर्ट में देवेंद्र द्विवेदी के केस में, बट सुप्रीम कोर्ट ने ओरिजिनली पहले नोटिस इश्यू किया और बाद में सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, हम इसमें नोटिस जो इश्यू किया था हम उसको एंटरटेन नहीं कर रहे ये एसएलपीज को, ये डायरेक्ट एसएलपीज हैं, वी वुड लाइक टू हैव द बेनिफिट ऑफ द जजमेंट्स ऑफ वेरियस हाई कोर्ट्स कि लेट अस सी हाई कोर्ट इसके बारे में क्या कहती है। तो उन्होंने एसएससी को कहा कि आप पिटिशनर्स को ये डायरेक्ट किया कि आप रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट्स में जाके इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चैलेंज करिए, वी आर नॉट कमेंटिंग ऑन द मेरिट्स ऑफ द पिटिशन। So they relegated the authorities under, they declined to interfere under Article 32 and relegated the authorities under Article 226 of the Constitution of India that you go to the respective high courts and we want to have the benefit of the judgments of High Court. Now one judgment has come which is of Delhi High Court in the case of Dhruv Kishan Maggu versus Union of India. Now in this case, they have upheld the constitutional validity of section 69 and 132. Teen grounds diye court ne. Court ne sabse pehle kaha ki jab article 246A hai, wo apne aap mein complete code hai. Wo ek bilkul hi different concept hai. Pehli baar aisa hua hai ki list 1, list 2 aur list 3 se bahar nikal ke ek naya article banaya gaya GST ke purposes ke liye. और वहां पर कोर्ट का ये कहना था कि जब वो उस आर्टिकल 246 ए में लिखा हुआ है कि विद रिस्पेक्ट टू गुड्स एंड सर्विस टैक्स, तो विद रिस्पेक्ट टू गुड्स एंड सर्विस टैक्स वुड आल्सो इंक्लूड मेकिंग लॉस विद रिस्पेक्ट टू ऑफेंसेस ऑफ जीएसटी। तो उन्होंने ये कहा कि ये जो ऑफेंसेस हैं ये स्पेसिफिकली जीएसटी से रिलेटेड है, सेक्शन 69 और 132 में जो दिए गए हैं, और अरेस्ट का प्रोविजन भी सिर्फ जीएसटी से रिलेटेड है। तो जीएसटी से रिलेटेड ऑफेंसेस के केस में विद रिस्पेक्ट टू वर्ड में सब कवर होगा और आप दैट वुड इंक्लूड इट हैज टू बी गिवन अ वाइडर मीनिंग एंड दैट वुड इंक्लूड द ऑफेंसेस एंड देयरफॉर दीज सेक्शंस आर नॉट अल्ट्रा वायरस। एक तो ये रीजन दिया कोर्ट ने। दूसरा रीजन क्या दिया कोर्ट ने, दूसरा कोर्ट ने कहा कि एज्यूम कर लें कि जो ये आर्गुमेंट ले रहे हैं कि आर्टिकल 246 में और विद रिस्पेक्ट टू वर्ड में क्रिमिनल एक्टिविटी कवर्ड नहीं होगी, तो उन्होंने कहा अल्टरनेटिवली एंट्री 1 ऑफ लिस्ट 3 में ये कवर हो जाएगी, क्योंकि वो कंकरेंट लिस्ट है और वो एंट्री 1 लिस्ट 3 की कहती है क्रिमिनल मैटर्स। उन्होंने कहा ये इट इज अ क्रिमिनल मैटर, वहां बहुत क्रिमिनल मैटर इज अ वाइड वर्ड, तो उन्होंने कहा क्रिमिनल मैटर वाले वर्ड में कवर हो जाएगी। तो ये उनका एक अल्टरनेटिव आर्गुमेंट था।
तो इन नटशेल अभी तक देयर इज वन जजमेंट ऑफ दिल्ली हाई कोर्ट जिसने कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को अपहेल्ड किया है. अभी तक दे हैव नॉट स्टेटेड दैट दिस इज अल्ट्रा वायरस. तो दिस इज वन जजमेंट. अभी ये मैटर लेकिन और हाई कोर्ट्स में पेंडिंग है और अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट ट्रेवल करेगा कि वेदर दिस प्रोविजंस आर अल्ट्रा वायरस और नॉट. ये देखिए लास्ट में कोर्ट ने कहा कि इवन इफ कैन आई हैव द फॉन्ट साइज थोड़ा बड़ा. इवन इफ इट इज अज्यूम दैट पावर टू मेक ऑफेंस देन नाउ इट्स ओके आई हैव मैक्सिमाइज्ड इट. The power to make offence in relation to evasion of goods and service tax is not to be fined under Article 246A, then the same can be traced to entry number 1 of list 3. The term criminal law used in the aforesaid entry is significantly wide and includes all criminal laws except the exclusions. So the court said that if assuming that it does not fall in Article 246A, it would still be covered under entry number 1 of list 3. So therefore, the court held it to be intravirus. Next. अब एक important question ये आता है, ये भी एक बहुत disputed question है. हमने अभी 132 में देखा कि जो offences हैं, उनकी जो characterization की गई है, bailable और non-bailable में, वो quantum के बेस पे की गई है. अगर 5 करोड़ से ज्यादा है तो नॉन बेलेबल है, 5 करोड़ से नीचे है तो बेलेबल है. अब ये 5 करोड़ का अमाउंट क्या पहले ये डिसाइड होना चाहिए कि मेरा ऑफेंस कितने अमाउंट का है? पहले तो ये डिसाइड होना चाहिए कि पहला मेरा ऑफेंस कितने अमाउंट का है, तब ये डिसाइड होगा कि बेलेबल है या नॉन बेलेबल है. बट हो उल्टा रहा है. वी आर पुटिंग द हॉर्स बिफोर द कार्ट. हम पहले अरेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद में डिसाइड होता है कि अमाउंट ऑफेंस कितना है. जब अरेस्ट कर रहे होते हैं उस समय तो अमाउंट एक एस्टिमेटेड फिगर होती है. इट इज प्योरली अ गेस वर्क, इट इज प्योरली एन एस्टिमेट. सो दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि कैन अरेस्ट बी डन विदाउट एडजुडिकेशन और द प्रोविजन ऑफ अरेस्ट इन जीएसटी should be so interpreted that it would actually be like a kind of a prosecution. So once a person has committed an offense, and once if he at that stage if he is being prosecuted, at that stage he needs to be arrested. Now this question is still a begging question. Is pe bade sare case laws aa chuke hain. टुडे आई विल नॉट बी डिस्कसिंग. बहुत सारे केस लॉस बेल के आए हैं कि इस केस में बेल दे दी, इस केस में बेल नहीं दी, वो सब फैक्चुअल मैटर्स हैं, हम उस पर नहीं जाएंगे. हम थोड़ा सा एक बार लॉ समझने की कोशिश करते हैं कि ब्रॉडली कॉन्सेप्ट क्या है. अब यहाँ पर इस पर सबसे पहली जजमेंट आई थी मेक माई ट्रिप इंडिया प्राइवेट लिमिटेड वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया. अब ये जजमेंट थी तो सर्विस टैक्स के रजीम में, दिल्ली हाईकोर्ट की जजमेंट है, बट इट्स अ ब्यूटिफुल रिटर्न जजमेंट. बहुत बड़ी जजमेंट है, जस्टिस एस मुरलीधर ने लिखी हुई है. इट इज अ ब्यूटीफुल रिटर्न जजमेंट. इस जजमेंट में कोर्ट ने यह कहा और बड़ी क्लियर टर्म्स में कहा, हुआ क्या था, फैक्ट्स क्या थे. मेक माय ट्रिप ने ऑफेंस किया जो समझ लो आज की डेट में 132(1)(d) का ऑफेंस है कि उन्होंने टैक्स तो कलेक्ट किया लेकिन जमा नहीं करा रहे थे. इनफैक्ट उनका कहना यह था कि हमने टैक्स भी कलेक्ट नहीं किया क्योंकि हमने तो एक अमाउंट चार्ज किया है, बट डिपार्टमेंट का कहना यह था कि नहीं ये अमाउंट है, इसमें टैक्स का कंपोनेंट इंक्लूडेड है तो आपने टैक्स चार्ज किया है. बी डेट एज इट में बी. सो इनके डायरेक्टर को अरेस्ट किया था मेक माई ट्रिप के. तो एलिगेशन ये था कि यू हैव कलेक्टेड टैक्स बट यू हैव नॉट डिपॉजिटेड विद द गवर्नमेंट. दिस वॉज द एलिगेशन. नाउ द क्वेश्चन केम दैट वेदर आई हैव एक्चुअली कलेक्टेड और वेदर आई एम एक्चुअली लायबल टू पे. Whether this issue has to be first adjudicated and then arrest can be done, or before doing the adjudication you can straight away come and arrest me. तो फाइनेंस एक्ट में कोर्ट ने यह कहा था कि नहीं, अगर आपको अरेस्ट करना है पहले आप एडजुडिकेशन करके और फिर अरेस्ट करिए. Although सर्विस टैक्स लॉ में जो अरेस्ट था वो क्वांटम से लिंक तो था लेकिन बाय वे ऑफ अ सर्कुलर था, स्टैट्यूट में नहीं था.
यहाँ पर तो स्टैट्यूटरली एक फोर्स है कि आपका क्वांटम अगर इससे ज्यादा है तभी आप अरेस्ट होंगे, और ये जजमेंट कंफर्म किया सुप्रीम कोर्ट ने, इसके अगेंस्ट एसएलपी में गया था डिपार्टमेंट, वो एसएलपी डिसमिस हुई है। तो दीज फाइंडिंग्स ऑफ दिल्ली हाई कोर्ट हैव बीन अफर्म्ड बाय सुप्रीम कोर्ट, ये साइटेशंस दी हुई है मैंने आपको, बट ये जजमेंट था सर्विस टैक्स में। अब जीएसटी में मद्रास हाई कोर्ट ने एक जजमेंट में कहा कि यस ये प्रिंसिपल आज भी एप्लीकेबल है, जीएसटी में भी एप्लीकेबल है। तो देयर इज वन जजमेंट, इंपॉर्टेंट जजमेंट इन द केस ऑफ जयचंद्रन एलॉयस प्राइवेट लिमिटेड वर्सेस जीएसटी। इस केस में कोर्ट ने यह कहा कि आप पहले अमाउंट डिटरमाइन करिए, और उस अमाउंट के डिटरमिनेशन के बाद अगर इफ द अमाउंट एक्सीड्स 5 crore रुपीज देन ओनली यू कैन अरेस्ट, बट देन देयर आर कॉन्ट्ररी जजमेंट्स ऑल्सो, एंड वन ऑफ देम इज अ वेरी डैमेजिंग जजमेंट इन द केस ऑफ पीवी रमन्ना रेड्डी, जो अभी हमने देखा। पीवी रमन्ना रेड्डी में कोर्ट ने यह कहा कि नो, असेसमेंट ऑफ टैक्स एंड अरेस्ट आर टू इंडिपेंडेंट प्रोसीडिंग्स एंड डू नॉट हैव अ कोरिलेशन, दे आर नॉट रिलेटेड टू ईच अदर। दिस इज वॉट द कोर्ट सेट इन पीवी रमन्ना रेड्डी, एंड पीवी रमन्ना रेड्डी के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी डिसमिस हो गई। तो पीवी रमन्ना रेड्डी में दो तीन बातें थी, एक और इशू था पीवी रमन्ना रेड्डी में कि पीवी रमन्ना रेड्डी ने तो यहां तक कहा कि एंटीसिपेटरी बेल का प्रोविजन भी नहीं है जीएसटी में। कोर्ट ने ये कहा कि पीवी रमन्ना रेड्डी में कि एंटीसिपेटरी बेल तो तब अराइज होगी जब या तो कंप्लेंट फाइल होगी और या एफआईआर हो, एफआईआर तो होती नहीं जीएसटी के केसेस में, कंप्लेंट अरेस्ट होने के बाद फाइल होती है, तो आप एंटीसिपेटरी बेल का प्रोविजन ही एप्लीकेबल नहीं होता। बट we will discuss that when we come to bail, there are many counter judgments to that effect ki no, that is not the correct law, but supreme court ne next slide ek bar dikhana, ek sapna jain ke matter mein ek ye comments diye the, aur supreme court ne sapna jain mein ye kaha ki courts ko ye bola, ek passing remark diya tha ki the courts should be aware of the fact that we have upheld the decision taken in the case of pv ramanna reddy taken by Telangana High Court and we have dismissed the SLP. So that was one remark which was made by the court in the case of Union of India versus Sapna Jain. But at the same time, Supreme Court has now referred this matter to a 3-member bench. And abhi wo laga bhi tha matter, lekin wo COVID ki wajah se take up nahi ho paya. But Union of India versus Sapna Jain ka matter 3-member bench ke paas pending hai. And they finally take a decision ki whether an arrest can be done without adjudication or prior to adjudication or not. So there are both judgments on both sides, but practically yes, we are seeing that arrests are being made. Aur ye ek bahut important factor ho jayega jahan par arrest ho rahi hai aur borderline cases mein ho rahi hai. देखो जो बहुत बड़ा मैटर है जहां पर डिपार्टमेंट का या मैं एग्जांपल लेता हूं, जहां पर अरेस्ट है लेकिन कोई टैक्स इवेजन नहीं है, सर्कुलर ट्रेडिंग का केस है से फॉर एग्जांपल, और उसमें अरेस्ट कर लिया आपने। अब सर्कुलर ट्रेडिंग में अल्टीमेटली आई डोंट नो वेदर देयर इज एनी लॉस टू द रेवेन्यू इफ एट ईच स्टेज टैक्सेस हैव बीन पेड एंड द देयर इज मूवमेंट ऑफ गुड्स, देयर इज एक्चुअली नो लॉस टू द रेवेन्यू इफ मूवमेंट ऑफ गुड्स कैन बी प्रूव्ड। But in those cases or in borderline cases where arrests are being made and ultimately at the end it is found that no, the quantum was less. मैं example लेता हूँ कि मान लीजिए मेरे को arrest कर लिया कि आपकी जो evasion है आपने ITC avail किया है वो 6 crore तक तक किया है, क्योंकि 5 crore से ज़्यादा है तो arrest कर सकते हैं, arrest कर लिया, but अभी कोई proof तो किया नहीं department ने कि 6 crore का ITC मैंने जो avail किया है, तो उसमें बाद में ये पता चलता है कि यार ये इसमें से 1.5 crore का ITC तो बिल्कुल जेन्युइन था, वो पार्टी में कोई डाउट नहीं था। सो माय टोटल इवेजन कम्स डाउन टू 4.5 crores, इन दैट इवेंचुअलिटी आई कुड नॉट हैव बीन अरेस्टेड बट आई हैव बीन अरेस्टेड। सो व्हाट विल हैपन, दैट अरेस्ट
cannot be undone. My personal liberty was taken for whatever number of days. That personal liberty cannot be granted back to me. So this is a very, very important question. It will be decided by Supreme Court. Let us wait for it. चलिए आगे चलते हैं. ये तो हो गया अरेस्ट का. अब अरेस्ट के बाद क्या होगा? अरेस्ट के बाद का प्रोसीजर क्या सीआरपीसी लगेगा या हमारे जीएसटी लॉ में ही कुछ लिखा हुआ है? हमारे जीएसटी लॉ में ना एक बड़ा मिक्स्ड सा कॉन्सेप्ट है. और जो जीएसटी लॉ में जो इस समय अरेस्ट का प्रोविजन चल रहा है वो कंप्लीट डिपार्चर फ्रॉम क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस है. अगर हम क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस की बात करें तो क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस में किसी भी केस को मोशन में लाने के लिए दो तरीके होते हैं. एक होता है एफआईआर, विच इज रजिस्टर्ड अंडर सेक्शन 154 ऑफ सीआरपीसी. तो मान लीजिए एग्जांपल लेते हैं, कोई ऑफेंस हुआ, एक मर्डर हुआ. अब मर्डर हुआ तो उसको वो ऑफेंस कैसे मोशन में आएगा? वो ऑफेंस ऐसे मोशन में आता है कि उस ऑफेंस की एक एफआईआर लिखी जाती है. चाहे उस स्टेज पे अगर मान लीजिए ये अभी कुछ नहीं पता किसने किया तो एक अननेम्ड एफआईआर लिखी जाती है. और जैसे ही वो एफआईआर लिखी जाती है, एफआईआर लिखने के बाद से इन्वेस्टिगेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है. दैट इज वन वे ऑफ सेटिंग द क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस इन मोशन. द सेकेंड वे ऑफ स्टार्टिंग एनी क्रिमिनल प्रोसीडिंग इज ऑल्टरनेटिव वे, वेयर आई हैव अ क्रिमिनल कंप्लेंट गेटिंग फाइल्ड अंडर सेक्शन 200 ऑफ सीआरपीसी. वहां पर उस केस में क्या होता है कि मैं स्ट्रेट अवे मैजिस्ट्रेट के पास कंप्लेंट फाइल करता हूं. किस केस में कंप्लेंट, कौन से केसेस कंप्लेंट केस होंगे, कौन से केसेस एफआईआर केसेस होंगे, वो सीआरपीसी में दिया हुआ है. जैसे इनकम टैक्स की प्रोसिक्यूशन कैसे स्टार्ट होती है, एक कंप्लेंट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट फाइल करता है स्ट्रेट अवे बिफोर द मजिस्ट्रेट. और वो कंप्लेंट फाइल करने के बाद से क्रिमिनल प्रोसीडिंग स्टार्ट हो गई. उस कंप्लेंट से पहले मेरे अगेंस्ट क्रिमिनल, आई एम नॉट एन अक्यूज्ड प्रायर टू दैट कंप्लेंट. ये भी एक इंपॉर्टेंट इश्यू है कि जब सेक्शन 70 का मेरे को सम्मन आता है, क्या मैं अक्यूज्ड हूं उस समय कि नहीं हूं? क्योंकि अगर मैं अक्यूज्ड हूं, मेरे को आपने सेक्शन 70 के सम्मन देने के लिए बुलाया और मुझे अरेस्ट कर लिया मेरी स्टेटमेंट के बेसिस पे, तो ये इश्यू उठा. तो उन्होंने कहा जी अगर तो मैं अक्यूज्ड हूं तो मेरी स्टेटमेंट कैन नॉट बी रिलाइड अपॉन. आर्टिकल 20 सबसेक्शन सब क्लॉज 3 कहता है कि अक्यूज्ड की स्टेटमेंट कैन नॉट बी यूज्ड फॉर कन्विक्टिंग अ पर्सन. तो अगर मैं अक्यूज्ड हूं तो मेरी स्टेटमेंट के बेसिस पे तो आप मुझे कन्विक्ट कर नहीं सकते. और अगर मैं अक्यूज्ड नहीं हूं तो जब आपने मुझे अरेस्ट किया किस ग्राउंड पे किया? आई वाज नॉट एन अक्यूज्ड. तो ये कभी झगड़ा चल रहा है, लेकिन कोर्ट ने ये बोल दिया कि आप एक्यूज नहीं हो उस स्टेज पे, इसलिए आपकी स्टेटमेंट बड़ी वैलिड स्टेटमेंट है, इट कैन बी यूज्ड अगेंस्ट यू. हाँ, आप एक्यूज कब बनते हो? जब आपके अगेंस्ट चार्जशीट फाइल हो जाती है. अभी हम आगे देखेंगे कि जब प्रोसीजर क्या होता है अरेस्ट के बाद. तो जब चार्जशीट फाइल होती है उस स्टेज पे आप एक्यूज बन जाते हो. दिस इज व्हाट द कोर्ट हैज स्टेटेड. चलो, सो नाउ इन दिस केस अ कंप्लेंट इज बीइंग फाइल्ड, बट कंप्लेंट इज बीइंग फाइल्ड व्हेन? Complaint is not being filed before arrest. It is filed much after arrest. So the question is, you have started the criminal jurisprudence, you have arrested a person, but there is nothing on record to show that under which provision of law I am being arrested. In fact, अभी मैंने जब एक bail apply की तो judge मेरे अड़ के कहने लगे, नहीं सर आप ये बताओ कि आपको किस FIR में, या तो FIR का number दो या complaint case का number दो, इसके बिना कैसे अरेस्ट कर लिया? मैं कहा सर कुछ भी नहीं है, ना तो मेरे पास कंप्लेंट केस का नंबर है, ना मेरे पास एफआईआर का नंबर है. तो जज ने पूछा सरकारी वकील से कि ये ठीक कह रहे हैं? उन्होंने कहा हाँ ये ठीक कह रहे हैं. तो जज ने उनको बड़ा कहा कि ये आप किस प्रोविजन में, आप कैसे अरेस्ट कर रहे हो? तो वो सेक्शन 69 पे लेके आए. उन्होंने कहा पावर है आपके पास, ठीक है, हम ये डिनाई कर रहे हैं कि आपके पास अरेस्ट करने की पावर नहीं है.
बट अरेस्ट करने की पावर को आपने यूज कैसे करना है, उसका जो प्रोसीजर है वो लॉ साइलेंट है। अब एक सेक्शन 69(2) था, एक पिछली स्लाइड देखी, इससे पहले, इससे भी पहले वाली स्लाइड, हाँ। अब सेक्शन 69(2) क्या कहता है, वेयर अ पर्सन इज अरेस्टेड अंडर सबसेक्शन 1 फॉर एन ऑफेंस स्पेसिफाइड अंडर सबसेक्शन 5 ऑफ सेक्शन 132, द ऑफिसर ऑथराइज्ड टू अरेस्ट द पर्सन शैल इन्फॉर्म सच पर्सन ग्राउंड ऑफ अरेस्ट एंड प्रोड्यूस बिफोर हिम बिफोर अ मजिस्ट्रेट विद इन 24 आवर्स। तो अब यहां पर उन्होंने दो बातें कही कि एक तो इंपॉर्टेंट है कि जब आप किसी को अरेस्ट करोगे उस स्टेज पर उसको ग्राउंड ऑफ अरेस्ट बताओगे, जिसको कॉमन पार्लेंस में कहते हैं आप उसको एक अरेस्ट मीमो दोगे। तो जब आप अरेस्ट मीमो दोगे तो मेरा मानना यह है कि उस स्टेज पे आपको, आप अगर वो दे रहे हैं तो ठीक है, नहीं दे रहे तो आप मांग सकते हो अपने क्या रीजन टू बिलीव है कि मेरे को क्यों अरेस्ट किया है। यू कैन आस्क फॉर दोज रीजन एट दैट स्टेज, नंबर वन। ये विमल जसवंत गिरी में ही कोर्ट ने कहा है कि अरेस्ट मीमो इज अ क्रूशियल कंपोनेंट, और अगर अरेस्ट मीमो में कुछ डिफेक्ट्स हैं तो उन्होंने कहा है कि मजिस्ट्रेट शुड टेक नोट ऑफ दिस फैक्ट एंड दैट विल बी अ वेरी इंपॉर्टेंट ग्राउंड फॉर ग्रांट ऑफ बेल इफ द अरेस्ट मीमो इज नॉट प्रॉपर। द सेकेंड थिंग विच ही हैज टू डू इज प्रोड्यूस हिम बिफोर अ मजिस्ट्रेट विद इन 24 आवर्स, और ये 24 आवर्स जो है ये आवरली बेसिस पे कैलकुलेट होते हैं हमेशा, ये याद रखना, एंड इट कैन नॉट बी एक्सटेंडेड अंडर एनी सर्कमस्टांसेस। तो अगर आपने किसी को रात को अरेस्ट किया रात को 8 बजे, तो अगले दिन शाम के 8 बजे तक पहले पहले आपको मजिस्ट्रेट के पास पेश करना है। ये एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है, इसीलिए हमें एक्चुअल में अरेस्ट कब किया गया और अरेस्ट मीमो कब दिया गया, ये दो बातों में अगर डिफरेंस है तो टाइम ऑफ अरेस्ट बिकम्स इंपॉर्टेंट, स्पेशली इन दोस केसेस जहां पर उन्होंने विद इन 24 आवर्स प्रोड्यूस नहीं किया। जैसे वो पहला केस था कि 8 दिन तक उन्होंने घर में बिठा के रखा उसको, कोर्ट ने रेप्रीमांड तो किया बट कोर्ट ने ये नहीं कहा कि नहीं अरेस्ट हो गया था वो, कोर्ट ने कहा नहीं उसके पास अरेस्ट नहीं हुआ था, ही वॉज नॉट फॉर्मली अरेस्टेड। चलो अब अरेस्ट होने के बाद उसको पेश कर दिया कोर्ट में, 24 आवर्स के अंदर अंदर पेश करना है। अब 24 आवर्स में जब उसको पेश किया, देन देर आर टू पॉसिबिलिटीज, ए दैट ही वुड बी रिमांडेड और ही वुड बी ग्रांटेड बेल, फॉर बेल ही हैज टू अप्लाई फॉर बेल, फॉर रिमांड डिपार्टमेंट हैज टू आस्क फॉर रिमांड। अब रिमांड इज ऑफ टू टाइप्स, वन इज पुलिस कस्टडी, अदर इज जुडिशियल कस्टडी। अब डिपार्टमेंट नेवर आस्क फॉर पुलिस कस्टडी, बाकी ऑफेंसेस में तो वो पुलिस कस्टडी मांगते हैं, कोई तो मर्डर का केस हो तो दे आस्क फॉर, उसको हम लोग अपने लीगल भाषा में बोलते हैं पीसी एंड जेसी, पुलिस कस्टडी एंड जुडिशियल कस्टडी। तो क्वेश्चन ये आता है कि जब आप पुलिस कस्टडी मांगते ही नहीं हो, अभी तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या आप पुलिस ऑफिसर हो, आप क्या पुलिस कस्टडी मांग भी सकते हो? तो कोर्ट ने उस केस में ये कहा नो यू कैन नॉट आस्क फॉर पुलिस कस्टडी एट ऑल, तो दे आस्क फॉर जुडिशियल कस्टडी। तो प्रैक्टिकली देयर आर टू ऑप्शंस, वन इज दैट द अक्यूज्ड पर्सन, द अरेस्टेड पर्सन इज सेंट टू द जेल अंडर जुडिशियल कस्टडी फॉर 14 डेज, बिकॉज वो 15 डेज तक ही मजिस्ट्रेट ग्रांट कर सकता है जुडिशियल कस्टडी, एंड दैट कैन बी एक्सटेंडेड अप टू 60 डेज एंड 90 डेज इफ द ऑफेंस इज पनिशेबल विद लाइफ इम्प्रिजनमेंट और विद पनिशमेंट मोर देन 10 ईयर्स, उस केस में 90 डेज, बाकी केसेस में 60 डेज। तो हमारे GST के तो सारे ऑफेंस मैक्सिमम पनिशमेंट 5 ईयर्स है, तो 5 ईयर्स के केस में मैक्सिमम इज 60 डेज, तो 60 डेज के तक वो जुडिशियल कस्टडी एक्सटेंड कर सकता है। अगर 60 डेज के अंदर, तो व्हाट डू वी मीन बाय जुडिशियल कस्टडी, क्यों दी गई है?
इसका जो रीजनिंग है वो है सेक्शन 167 ऑफ द सीआरपीसी। 167 सीआरपीसी किसको डील करता है कि वेयर द इन्वेस्टिगेशन कैन नॉट बी कंप्लीटेड विद इन 24 आवर्स। तो लॉ क्या है, ये आपको 24 घंटे के अंदर अंदर प्रोड्यूस करना है और सारी इन्वेस्टिगेशन भी कंप्लीट करनी है। बट अगर इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हो सकती 24 आवर्स में, तो लॉ में एक प्रोविजन दिया गया 167 में कि आप उस आदमी की या तो पुलिस कस्टडी मांग सकते हो या जुडिशियल कस्टडी मांग सकते हो। पुलिस कस्टडी जीएसटी में उन्होंने कह दिया कि एप्लीकेबल नहीं है, तो आप जुडिशियल कस्टडी मांग रहे हो तो वो ओरिजिनली 14 डेज तक की दे सकता है मजिस्ट्रेट। और अप टू 60 डेज का मतलब क्या है कि 60 डेज के अंदर अंदर आपको अपनी इन्वेस्टिगेशन पूरी करनी है। यू हैव टू कंप्लीट योर इन्वेस्टिगेशन विद इन 60 डेज एंड फाइल अ कंप्लेंट। अब मान लीजिए उन्होंने 60th डे पे या 60 डेज के अंदर अंदर अपनी कंप्लेंट फाइल कर दी, तब क्या रिपरकशन है? और अगर 60 डेज में डिपार्टमेंट अभी इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं कर पाया, बहुत बड़ा केस है, बहुत सारे लोगों को इन्वेस्टिगेट करना है, बहुत सारे लोगों की स्टेटमेंट रिकॉर्ड करनी है, क्योंकि जो आप कंप्लेंट में रिलाई अपॉन करोगे वो आपका एक डॉक्यूमेंट, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, वो आपकी एक इंपॉर्टेंट बेसिस है केस का कि आपने क्यों अरेस्ट किया मेरे को। सो इफ द डिपार्टमेंट फेल्स टू फर्निश द कंप्लेंट विद इन 60 डेज देन व्हाट विल हैपन? इफ द डिपार्टमेंट डज नॉट फर्निश द कंप्लेंट विद इन 60 डेज देन एज पर सेक्शन 167 proviso to section 167 sub clause 2, I am entitled to a default bail. तब मुझे कुछ नहीं करना, मुझे एक सिंपल बेल एप्लीकेशन लगानी है कि इन्होंने 60 दिन, इस दिन मुझे अरेस्ट किया था, इस दिन 60 दिन पूरे हो गए, अभी तक इन्होंने चार्जशीट फाइल नहीं करी, मुझे बेल दे दी जाए अगर मैं 60 दिन तक अंदर, तो देन आई एम इंटाइटल्ड टू अ डिफॉल्ट बेल। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, बहुत सारी जजमेंट है इस इशू के ऊपर कि देन बेल इज अ मैटर ऑफ राइट। अगर 60 डेज में चार्जशीट नहीं, देन द बेल इज अ मैटर ऑफ राइट। अब एक बार नेक्स्ट स्लाइड, दिस वी हैव डिस्कस। अब नाउ व्हेन इट कम्स टू बेल, देर आर टू प्रोविजंस फॉर बेल। One we call as anticipatory bail and the other is bail after arrest. अब जरूरी नहीं है कि मैं हर बार अरेस्ट के बाद ही बेल लूं। Wherever I have an apprehension of arrest, I can seek an anticipatory bail from the department, from the court. That provision is governed in section 438 of the CRPC. Although in the case of PV Ramanna Reddy, the courts have stated that anticipatory bail is not applicable in GST laws, but then there are many judgments which have come which say, and many anticipatory bails which have already been granted also, where the courts have stated no, agar kisi statute mein expressly anticipatory bail barred nahi hai, to anticipatory bail would continue to be as a remedy would be available to the accused person, and if he has apprehension of arrest, he can apply for anticipatory bail. अब एंटीसिपेटरी बेल ड्राफ्ट करते समय एक चीज का खास ध्यान रखना होता है कि आपको ये एक एवरमेंट जरूर करनी है अपनी एंटीसिपेटरी बेल एप्लीकेशन में कि आई हैव ऑल द एप्रीहेंशंस कि अगर मैं वहां अपियर होऊंगा तो मैं अरेस्ट हो जाऊंगा। इफ यू डोंट मेक दिस एवरमेंट, दे से योर एंटीसिपेटरी बेल इज नॉट मेंटेनेबल। सो यू हैव टू स्पेसिफिकली राइट दैट आई हैव ऑल द एप्रीहेंशंस ऑफ गेटिंग अरेस्टेड ड्यू टू सो एंड सो रीजन। एंटीसिपेटरी बेल इफेक्ट में कब आती है? एंटीसिपेटरी बेल का मतलब क्या है कि अभी मैं अरेस्ट हुआ नहीं हूँ, मेरे अगेंस्ट इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो गई है, मेरे को सम्मन आ रहे हैं सेक्शन 70 के, मैं एक आधी बार अपियर हो चुका हूँ या अपियर नहीं हुआ हूँ और मुझे पक्का पता चल रहा है कि मेरे को जैसे ही मैं अपियर होऊंगा ये मुझे पक्का अरेस्ट करने वाले हैं, उन केसेस में यू कैन ऑप्ट फॉर एंटीसिपेटरी बेल। तो इफ द कोर्ट फील्स that yes, this is a fit case where you are being falsely implicated or you are not required to be sent behind bars or you have not committed an offense, in those cases anticipatory bail can be granted by the courts. In many cases anticipatory bails have already been granted by the court. This is one case. The second is
कि लो आई गेट अरेस्टेड आफ्टर हैविंग गॉट अरेस्टेड व्हेन कैन आई अप्लाई फॉर बेल आई कैन अप्लाई इमीडिएटली I said I can apply immediately, but whether I should actually apply immediately or not is a matter which needs to be discussed and which needs to be thought threadbare on case to case basis. Normally, we don't recommend that first day pe aap bail lagao, unless and until ki bilkul hi false implication hai aapka aapka koi lena dena hi nahi aur fir bhi aapko arrest kar liya, wo ek alag baat hai. Ya aap galti se arrest kar liya, department ne koi galat chhavi ho gayi hai department ko. वो एक अलग केस है, बट जनरली फर्स्ट डे पे बेल लगाना एक बड़ा रिस्की प्रोपोजिशन होता है. यस, यू कैन अप्लाई बेल एन नंबर ऑफ टाइम्स, बट देन एवरी टाइम यू अप्लाई अ सेकंड बेल यू हैव टू शो दैट व्हाट इज द चेंज इन द सर्कमस्टांस. या अगर आपकी पहली बार रिजेक्ट हो गई बेल, तो अब आप सेकेंड टाइम अगर उसी अथॉरिटी के पास बेल लगा रहे हो, तो आपको ये बताना पड़ता है कि पहले बेल जब आपकी रिजेक्ट हुई थी उस दिन में और आज में क्या ऐसा फर्क आ गया, व्हाट आर द चेंज इन सर्कमस्टांसेस दैट नाउ यू आर फाइलिंग अनदर बेल एप्लीकेशन. वंस अच्छा, एंटीसिपेटरी बेल ग्रांट करने की पावर इज नॉट विद द मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और विद द सीजीएम, दिस पावर इज विद द सेशन एडीजे और सेशन जज. सो दिस इज ग्रांटेड बाय एन judicial officer much higher in rank than a CGM or a metropolitan magistrate, whereas a regular bail can be granted by a metropolitan magistrate. Now whenever a bail is granted, chahe wo anticipatory ho chahe wo regular bail ho, it is always attached with a condition, and the conditions generally are ki aap country nahi chhod ke jaoge, आप जब भी आपको सम्मन्स आएंगे आप उसमें अपियर होगे, आप कोई विटनेस को इन्फ्लुएंस नहीं करोगे, किसी एविडेंस को टैम्पर नहीं करोगे, अपना पासपोर्ट जमा कराओगे, और जो भी कंडीशन कोर्ट को लगता है वो कोर्ट इम्पोज कर सकती है एज अ प्री कंडीशन फॉर ग्रांट ऑफ वेदर रेगुलर बेल और एंटीसिपेटरी बेल. Now important thing is bail grant करते समय और क्या क्या चीजें देखी जानी चाहिए, law क्या है इसके ऊपर. और एक और बात, arrest के केस में एक important judgment है जिस जो बिल्कुल landmark judgment है, दो important judgment है, एक है DK Basu versus state of West Bengal, एक बहुत ही renowned supreme court judgment है जिसमें basically उन्होंने ये parameters laid down किए हैं कि एक जो आदमी arrest होता है उसके क्या क्या rights है. जैसे उसी केस में ये हेल्ड हुआ था कि एक नॉर्मल एक्यूज को आप हथकड़ी लगा के कोर्ट में पेश नहीं करोगे. आपने अगर कभी कोर्ट विजिट किया तो आपने देखा होगा, अब बहुत कोई हार्डकोर क्रिमिनल होता है उसको तो हथकड़ी लगा के पेश करते हैं, बाकी नॉर्मल एक्यूज को एक हाथ में हाथ पकड़ के एक नॉर्मल पुलिस वाला साथ चलता है और वैसे अपियर कराते हैं. तो वो उस केस में बड़े सारे गाइडलाइंस दिए गए हैं कि आप जब किसी आदमी को अरेस्ट करोगे तो उसके बाद उसके साथ कैसे आप बिहेव करोगे. That is one judgment DK Basu, और एक और important judgment है अर्नेश कुमार के केस में जो default bail को deal करती है. चलो, अब bail के लिए ना कोई fixed parameters नहीं है, but yes आपको चार पांच चीजें हमेशा bail में show करनी होती हैं. A, कि आपका offence से कोई बहुत ज्यादा लेना देना नहीं है, अगर आप prove कर पाओ तो, अगर आप एवर भी कर पाओ तो, अगर आप एक ऐसी स्टेटमेंट भी दे पाओ कि आपका तो कोई लेना देना ही नहीं है, वो तो एक बेस्ट केस सिनेरियो हो गया जहाँ पर आप सिर्फ कहने के लिए ये बात कह रहे हो और आप एक्चुअल में डायरेक्टर हो. लेट अस टेक अ केस कि आप एक प्रोप्राइटरशिप फर्म हो और आपने ITC क्लेम किया हुआ और वो डिपार्टमेंट ने ये शो कर दिया कि ये बोगस ITC है और क्वांटम भी 50 करोड़ है. ऐसा नहीं है कि उस केस में बेल नहीं हो सकता, देर आर मैनी अदर फैक्टर्स. क्योंकि लॉ क्या है, लॉ है बेल नॉट जेल, ये एक स्टैंडर्ड लॉ है कि बेल शुड बी ग्रांटेड. जेल में रखने से क्या मिलेगा आपको उस आदमी से, तो आप ये जनरल लॉ है कि बेल शुड बी ग्रांटेड. उसके बहुत सारे पैरामीटर्स हैं, आप ये शो करो आप फर्स्ट टाइम ऑफेंडर हो,
आप ये शो करो यू हैव डीप रूट्स इन द सोसाइटी, वाले नहीं हो आप, ट्रायल फेस करोगे, अगर आप कन्विंस हो जाओगे तो आप अवेलेबल रहोगे, आप भाग के भगौड़े नहीं मनोगे। ये 5-7 फैक्टर्स हैं। ये अभी एक नेक्स्ट स्लाइड में एक अभी रीसेंट जजमेंट हुई थी, जब ये अर्नब गोस्वामी का केस हुआ था तो उसमें कोर्ट ने पैरामीटर्स लेट डाउन किए, तो उसमें कोर्ट ने कहा आप ये सारी चीजें कंसिडर करनी चाहिए बेल देने से पहले। एक तो नेचर ऑफ अलेज्ड ऑफेंस क्या है। अब इसमें डिपार्टमेंट 2-3 जजमेंट्स लेके आता है हमेशा कि सर इकोनॉमिक ऑफेंस तो जो है वो मर्डर से भी ज्यादा हीनियस है, वो तो कंट्री की फाइनेंशियल इकोनॉमी को हार्म करते हैं। और डिपार्टमेंट आपने कभी देखा हो जब भी बेल अपोज करता है या कंप्लेंट फाइल करता है तो वो बहुत बड़ा सा फिगर बना देता है कि 650 करोड़ का, वो पता चलता है 650 करोड़ का टैक्स नहीं है, 650 करोड़ की नॉइस वैल्यू है। तो उसका अगर 18% टैक्स हुआ तो वो तो 1/5 हो गया उसका। बट दैट इज हाउ द डिपार्टमेंट ट्राइज टू इन्फ्लुएंस द कोर्ट कि नहीं नहीं बहुत बड़ा ऑफेंस है। तो कोर्ट ने कहा कि एक तो आप सीवियरिटी ऑफ द पनिशमेंट जरूर देखोगे, क्योंकि ये एक स्टैंडर्ड लॉयर नेश कुमार मोनो ने ये कहा हुआ है कि अगर कोई ऑफेंस 10 साल से नीचे पनिशेबल है तो उस केसेस में जनरली बेल दे देनी चाहिए। इफ एनी ऑफेंस इज पनिशेबल लेस देन 10 years देन जनरली बेल शुड बी ग्रांटेड। दैट इज अ स्टैंडर्ड प्रिंसिपल विच हैज बीन लेड डाउन बाय द कोर्ट। कोर्ट ने ये इसीलिए ये कहा है कि आप नेचर ऑफ ऑफेंस जरूर देखोगे, सेकेंड वेदर देर इज अ रीजनेबल एप्रीहेंशन ऑफ द एक्यूज टैम्परिंग विद द विटनेस और एविडेंसेस। क्या ये ऐसा हो सकता है कि जब इस अगर इसको बेल दे दी तो जाके ये विटनेसेस को छेड़ेगा। अब इन केसेस में हमारा ये कहना होता है कि सर ये जो GST के मैटर्स हैं इनमें कोई विटनेस की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, इसमें तो ये सारे एविडेंस बेस्ड केसेस होते हैं और वो एविडेंस डिपार्टमेंट ऑलरेडी इकट्ठे कर चुका है, तो अब हम किसको जाके टैम्पर करेंगे। ये तो एक फैक्चुअल मैटर है कि मैं कह रहा हूँ मैंने परचेस करा है, मैंने उसकी पेमेंट करी RTGS से, ये सारे फैक्चुअल मैटर्स हैं, तो इसमें देर इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ एनी टैम्परिंग ऑफ एनी विटनेस और एविडेंसेस। दिस इज आवर स्टैंड। वेदर द एक्यूज्ड इज लाइकलीहुड टू फ्ली फ्रॉम जस्टिस और ही विल स्टैंड द स्क्रूटनी, ये थर्ड पैरामीटर है। उसके एंटीसीडेंट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि वेदर ही हैज डीप रूट्स इन द सोसाइटी, उसका कोई पुराना क्रिमिनल ट्रैक रिकॉर्ड तो नहीं है, उसने कोई और इकोनॉमिक ऑफेंस तो नहीं किया हुआ, कोई उसके अगेंस्ट कोई और DRI के केसेस तो नहीं चल रहे। All these factors have to be looked into. और बाकी देखिए बेल जब भी ग्रांट हुई है, ऐसा नहीं है GST में बहुत केसेस में बहुत सारी बेल्स ग्रांट हुई हैं और बहुत सारी बेल्स रिजेक्ट भी हुई है। There are cases on both sides. Ultimately, what has weighed with the अच्छा एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर जो कोर्ट एक्चुअल प्रैक्टिकली वे करता है कोर्ट के माइंड में, कितने दिनों से अंदर है कि कितना टाइम हो गया। जब वो अंदर था क्या डिपार्टमेंट ने कोई उससे कोई पूछताछ करी, कोई इन्वेस्टिगेशन करी? तो अगर उससे कोई पूछताछ नहीं करी तो उसको अंदर रखने का क्या पर्पस है? व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव विच इज बीइंग अचीव्ड बाय कीपिंग हिम बिहाइंड बार्स? सो ऑल दीज फैक्टर्स नीड्स टू बी लुक्ड इनटू। आई थिंक दिस इज ऑल वी हैड एज फार एज द अरेस्ट प्रोविजन एंड रिमांड एंड बेल आर कंसर्न। इफ देर आर एनी अदर क्वेरीज वी कैन टेक अप दोस। Thank you so much. It's being around long time, 1.5 hours. So I think so, जितना टॉपिक्स आपने कवर किया है, और एक क्वेश्चन हमारे सामने है सर, शुभम शर्मा जी, इज द अमाउंट ऑफ द टैक्स इवेड टू असेस द पनिशमेंट फॉर अ पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर और द मल्टीपल फाइनेंशियल ईयर? इट इज फॉर मल्टीपल फाइनेंशियल ईयर टोटल अमाउंट। It is basically the total quantum amount to crores of quantum. Like if suppose they say today they are investigating a case and they say that from 1st July 2017 till date you have availed ITC to the tune of 20 crores. Okay. Maybe in each financial year it is 4 crore each and total is 16 crores. That is a case for arrest. So it is not to be looked into financial year wise. It is total. It's being total. So thank you so much, and this is the only questions which एक और question हमारे सामने आया sir. From the perusal of 26 AS, the income tax,
while filing the income tax return of some client, I noticed GST turnover as per 3B amounting to few crores, whereas the client has never applied for the GST registration. Suggest action. Suggest action, take registration. That is the only action you can do. Obviously, ask the client. Sometimes you see in 26 AS, I don't know if suppose his turnover is entirely exempt from tax, but he's selling through some portal or somewhere where TDS is being deducted under the income tax law. Maybe if he's selling exclusively an exempt item, he's not required to take a registration under GST law. You'll have to go into the facts, but that is the only solution. Okay. So I think participants, this is the only questions which we have. So thank you so much for the wonderful deliberation, sir. There are many, many practical questions would be there based on the facts, circumstances. A question for Pranvesh Arya ji ne pucha hai, PAN and Aadhaar of the client has been misused and stolen from the bank. These are the current scenario. Over to you, sir. Any? I think if it has been misused, and then have you lodged a complaint or FIR with the authorities when it was, ye ek important aspect hai. Agar aapko kabhi bhi pata chale ki aapka PAN aur Aadhaar misuse ho gaya hai, to immediately ek chahe do line do letter likh ke receive kara ke rakh lo ki sir ye mera chori ho gaya hai, aur agar aur GST mein bhi check kar lo ki us PAN ke upar koi GST registration to nahi chal raha. अगर कोई चल रहा है तो आप इमीडिएटली जीएसटी अथॉरिटीज को भी इन्फॉर्म कर दो कि सर देखो ये कोई इसको मिसयूज कर रहा है, मैंने मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है. राइट, यू शुड इमीडिएटली इन्फॉर्म द जीएसटी अथॉरिटी. ऑल्दो इवन एट सब्सिक्वेंट स्टेज इट विल बिकम डिफिकल्ट फॉर द डिपार्टमेंट टू प्रूव. डिपार्टमेंट ऑल्सो अंडरस्टैंड्स कि ये आपने कुछ नहीं किया, बट देन यू विल हैव टू प्रूव इट एंड यू विल हैव टू फेस द हैरेसमेंट. पर अगर आपने पहले से डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म कर दिया है, then you will have to prove it, and so then you will be on a safer wicket. So maybe you have to prove, burden of proof is on you to prove that this is yes. not my company, this is not my firm. I have not done anything out of it. I have not retained any financial benefit out of it. Okay. Great, sir. It's a wonderful deliberation. And the topic, obviously, it's totally based on the facts and circumstances of a particular case. Ki bail hoga, nahi hoga, it depend upon the demand, it depend upon the some of the factors. It depends upon a lot of other factors also. So this is the provision which we have covered by the advocate Vineet Bhatia sir. So this is the only the provision, section 69, arrest provision, section 132 related to the offences. What are the penalty, what are the consequences, and what are the prosecutions, basically the quantum to be checked. And again, the last important thing, the last slide which the sir produced over here about the Arnab Goswami, bail not jail. Bail is a constitution right over to each and every person over here. Let them decide and let the facts and circumstances. Over to Himanshu ji. सर बहुत बार मतलब मैं अपना कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ. आई डोंट नो कि उसमें कितना सही है कितना. बहुत बार क्या होता है कि जब आपको समन भेजा जाता है तो डिपार्टमेंट आपको थ्रेट करने लगता है, इवन सीए को भी बैठा लेता है कि सर आप भी बैठ जाओ. तो जो ये राइट यूज करते हैं सर सेक्शंस को कोट करके, तो क्या ये वैलिड ग्राउंड होता है सर, या ऐसे ही एक तरह का थ्रेटनिंग करते हैं सर? ये अगर आपको आज ये पता चल गया कि अगर क्वांटम लेस देन 5 करोड़ है, मैं एग्जांपल लेता हूं कि मान लीजिए आपके क्लाइंट ने बोगस आईटीसी लिया हुआ है, yes, क्लाइंट को भी पता है वो बोगस है, लेकिन उसका टैक्स कंपोनेंट सिर्फ 2 करोड़ रुपए है या 3 करोड़ है, तो हम बेफिक्र होके कहते हैं तुमने जो करना है कर लो. सर अब उसमें क्या, उसमें जो कहानी ये ट्विस्ट करते हैं कि लेट्स अज्यूम मेरी जो लायबिलिटी थी 2 करोड़ की थी, उसने कहा कि सर इंटरेस्ट पेनल्टी लगा के अब तो 5 करोड़ क्रॉस कर गया. इसमें सर ये बड़ा क्लियरली लिखा हुआ है, टैक्स हैज टू बी मोर देन 5 करोड़ रुपीस. ओके, नॉट इंटरेस्ट और पेनल्टी, इट हैज टू बी टैक्स व्हिच हैज टू बी बेसिक टैक्स हैज टू बी मोर देन 5 करोड़ रुपीस. ओके सर, दूसरी चीज, एक चीज ये बताएं कि अगर कोई अपील में या समन में करते क्या प्रैक्टिकली, अगर मान लीजिए 2 करोड़ नहीं है ये 4.5 करोड़ है,
वहां पर ये हैरास करते हैं कि हम एक काम करेंगे, आपकी दो पार्टियां जो है ना ये हैं तो हमें भी पता है जेन्युइन है, इसको भी ऐड कर देंगे, इसको ऐड करके पास कर ले जाएंगे, वो ऑन बुक दिखा देते हैं। वो सिर्फ एक्सटॉर्शन टेक्निक्स है। ऐसे केसेस में डिपार्टमेंट कभी भी अरेस्ट नहीं करेगा, क्योंकि उनको भी पता है कि ये कोर्ट अल्टीमेटली अरेस्ट करेंगे तो कोर्ट में तो पेश करना ही पड़ेगा सर। लेकिन वो तो ठीक है सर, वो तो एक अलग चैप्टर ही है, वो सिर्फ डराने की बात है। वो आपसे डरा के ड्यू टू टैक्स जमा करवाने के लिए या आपको प्रेशराइज करते हैं कि आप जमा करा दो। ठीक है सर, एक दूसरा इसी में क्वेश्चन मेरा कि लेट्स अज्यूम कि एक समन आया, उस समन में चार लोग गए, सीएफओ जा रहा है, डायरेक्टर जा रहा है, सीए जा रहा है और सीनियर अकाउंटेंट जा रहा है। अब वो चारों आदमी को सर रिटेन कर ले रहा है कि नहीं आप चारों आदमी बैठे रहो, मैं जब बताऊंगा तब जाने देंगे। ये करते हैं, ये यू आर राइट, ये इनकी एक, ये देखिए ये एक टेक्निक है। हम तो अपने क्लाइंट को समझा के भेजते हैं कि तुम मान के चलना कि तुम आज रात को नहीं आओगे घर। ओके, क्वांटम पहले वर्कआउट कर लेते हैं। अगर क्वांटम अबव 5 करोड़ नहीं है, अबव 5 करोड़ है तो जाने नहीं देते, और अगर बिलो 5 करोड़ है तो उसको बोलते हैं कि तुम मान के चलना कि आज तुम रात को 2 बजे आओगे, और बिल्कुल घबराना मत क्योंकि ये काम ही 10 बजे रात को शुरू करेंगे, और आपको उस समय आदमी कुछ भी कहता, अच्छा यार मेरे से स्टेटमेंट साइन कराओ, मेरे से जमा करवाने DRC 03 जमा करवाओ, मैं जमा करा देता हूँ। सो यू डोंट हैव, यू हैव टू काउंटर प्रिपेयर योर क्लाइंट, दैट इज एन इंडिपेंडेंट टॉपिक ऑल टुगेदर समन्स। सर एक और लास्ट क्वेश्चन है इसमें, एक इशू ये कि लॉयर या चार्टर्ड अकाउंटेंट के साथ जा सकता है? नो नॉट अलाउड। जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है पूलबंदी के केस में कि लॉयर और चार्टर्ड अकाउंटेंट कैन नॉट एकंपनी द एक्यूज्ड, नॉट द एक्यूज्ड पर्सन, द पर्सन हुज स्टेटमेंट इज टू बी रिकॉर्डेड। ठीक है सर, एक लास्ट क्वेश्चन है कि अगर सर्विस का केस है, गुड्स में तो समझ में आया कि मूवमेंट ऑफ गुड्स हुआ या नहीं हुआ, मैंने देखा कि टोल क्रॉस किया या नहीं किया, टोल क्रॉस किया तो टोल की पर्ची थी या नहीं थी, इवन मैंने ये भी चेक किया कि 2-व्हीलर था, 4-व्हीलर था, 4-व्हीलर के साइज क्या थे, इवन मैं गया गोडाउन भी वेरीफाई कर लिया। सो वहाँ पे बहुत सारे एंगल होते हैं चेक करने के लिए, कंप्लीटली एग्री, अगर आपने उसमें कहीं भी वायलेशन है तो आप कहीं ना कहीं पकड़े जाएंगे। बट सर्विस के केस में सर आप ये बताएं कि अगर मैंने प्रवीण को सर्विस दी और प्रवीण, अब मैंने दिया या नहीं दिया एक सेपरेट इशू है, मैंने कहा कि प्रवीण ने मुझे कंसल्टर हायर किया और मुझे 10 लाख रुपए दिए एक केस के लिए, उस केस के डॉक्यूमेंटेशन हमने करके प्रवीण को दे दिए। अब सर इस सर्विस के केस में उनके पास क्या ग्राउंड है, क्योंकि सर्विस में तो बहुत मुश्किल है प्रूफ करना सर। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। सर्विस में मैं आपको एक लाइव एग्जांपल देता हूं सर। एक लेडी अरेस्ट हुई थी मेरठ में, उनके अगेंस्ट एलिगेशन ये था कि उन्होंने सर्विस एक्चुअल में रेंडर नहीं करी, इनवॉइसेस इश्यू करे, और वो अमाउंट अबव 5 करोड़ था। ओके, और कॉरेस्पॉन्डिंगली जिन्होंने रिसीव करे थे उनको भी अरेस्ट किया। अब नेचर ऑफ सर्विसेज क्या थी, एडवर्टीजमेंट सर्विसेज, जिसके इनवॉइसेस दिए हुए थे वो थे एडवर्टीजमेंट सर्विसेज। अब एडवर्टीजमेंट सर्विस मैंने दी थी तो उसमें वहां पर अब मेरे पास कोई तो डॉक्यूमेंट होगा कि मैंने आपकी कहां होल्डिंग लगाई थी, कब होल्डिंग लगाई थी, मैंने वहां पर कब होल्डिंग के लिए उस स्पेस को एमसीडी से रेंट पे लिया था, वहां पर होल्डिंग लगी थी, कुछ उसकी पिक्चर्स होंगी, जो मैंने इनवॉइसेस रेस करी उसके साथ मैंने क्या डॉक्यूमेंट्स एनेक्स किए। तो अब जैसे सर्विस के केस में आप चार्टर्ड अकाउंटेंट की बात करें कि मान लीजिए 5 करोड़ का टैक्स, तो इसका मतलब चार्टर्ड अकाउंटेंट बिल कर रहा है 90 करोड़ रुपए की। अब अगर कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट 90 करोड़ की बिलिंग कर रहा है किसी ऑर्गेनाइजेशन को या 100 करोड़ की बिलिंग कर रहा है, तो 100 करोड़ पे 18 करोड़ टैक्स बनता है, तो 50 करोड़ सॉरी, तो 50 करोड़ पे 9 करोड़ रुपए बनता है। सर मैं इसमें छोटे ही अमाउंट की बात कर रहा हूं, मैं बड़े अमाउंट की बात नहीं कर रहा, अरेस्ट की बात ही नहीं कर रहा। 5 करोड़ से देखिए, अब 5 करोड़ से नीचे वाले अमाउंट्स में तो मैंने एक्चुअल सर्विस रिसीव करी नहीं करी, ये प्योर फैक्चुअल मैटर है। ओके, यू आर राइट कि गुड्स के केस में प्रूव करना भी और डिसप्रूव करना भी कंपैरेटिवली आसान होता है कि मैंने गुड्स रिसीव नहीं किए थे एंड आई हैड एक्चुअली रिसीव्ड ओनली इनवॉइसेस विदाउट सप्लाई ऑफ गुड्स। क्योंकि सर इसमें जो प्रॉब्लम है, मैं आपको एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम बता रहा हूँ, जैसे हम ही लोग काम करते, छोटा टर्नओवर बहुत ज्यादा नहीं है, बिलो 5 करोड़ है। अब होता क्या है कि मैंने प्रवीण से कंसल्टिंग ली, कुछ कोई एग्रीमेंट तो हुआ नहीं,
प्रवीण जी मेरे साथ दो दिन डिपार्टमेंट चले गए, मैंने क्या किया कि चलिए उसके जो भी एक हियरिंग का फी था 2 लाख रुपए दे दिया। टेक्निकली हमने कोई एग्रीमेंट साइन नहीं किया सर, कोई भी एग्रीमेंट साइन नहीं किया। ना अगर प्रवीण एग्जिस्ट करता है, प्रवीण चार्टर्ड अकाउंटेंट है, तो डिपार्टमेंट कभी आपको नोटिस देके तंग नहीं करेगा सर। वही कर रहे हैं कि डिपार्टमेंट से अभी सर्विंग हुआ है, क्या होता है वो जिससे आपने सर्विस के बिल लिए होते हैं वो आदमी होता है जो चावड़ी बाजार में बैठा है, उसने आपको तो सर्विस का बिल दे रखा है, मेरे को सीमेंट का बिल दे रखा है, प्रवीण जी को स्टील का बिल दे रखा है, किसी को सिक्योरिटी सर्विसेज का बिल दे रखा है, किसी पांचवे आदमी को रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल का बिल दे रखा है, तो वो वहां पर एक सस्पिशन क्रिएट होता है डिपार्टमेंट को कि ये आदमी किसी को गुड्स भी इशू कर रहा है, किसी को सर्विसेज भी इशू कर रहा है, और ये इस ट्रेड का आदमी नहीं है। यस, वो तो क्लियर कट केस है, वो तो कोई दिक्कत नहीं। खैर, हाँ, तो वहां पर ये थोड़े इश्यूज आते हैं। ठीक है, तो आई थिंक प्रवीण सर सारे क्वेश्चन तो हमने कवर भी कर लिया, और आई थिंक अभी तक का जो ये जो टॉपिक था अभी तक का मुझे लगा सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक था, और बहुत ही सर इंफॉर्मेटिव था, क्योंकि ये बड़ा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम जो आपने बताया, हम लोग भी डिपार्टमेंट जाते हैं तो बहुत तरह के एक्सपीरियंस करते हैं, वो जो जा रहा है वो तो बताने की जरूरत नहीं है सर, क्या क्या टैक्टिक्स होते हैं और क्या क्या कहानियां होती हैं, किस तरह से लोग बात करते हैं और किस तरह से थ्रेट करते हैं, आपको डिफरेंट रूम में बैठा दिया जाता है कि नहीं आप जा नहीं सकते हैं, आप भी बैठे रहो जब तक क्लाइंट नहीं निकले, बहुत तरह की चीजें होती हैं सर। खैर, वो अलग एक्सपीरियंस है, लेकिन सर बहुत बहुत थैंक यू सर जो आपने आज इनसाइट दिया, आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट हमारे लिए रहा, और जो भी आज हम हमारे पोर्टल पे थे, हमारे लाइव थे, उन्होंने एक बहुत ही अच्छा इन्फॉर्मेशन देखा। तो सर आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद सर, थैंक यू प्रवीण सर, थैंक यू विनीत सर, थैंक यू सो मच।